الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واجب الاحترام حاضرين المجلس، سؤال و جواب کی یہ سلسلہ اور یہ میری مرغوب غذا ہے. میں ہمیشہ یہی چاہتا ہوں کہ بجائے کسی درس کے یا تقریر کے سوال و جواب کا موقع لوگوں کو ملنا چاہیے، تاکہ ہر شخص جو اس کے ذہن میں قرب ہے اس کے بارے میں تشفی حاصل کر سکے. اس لیے میں آپ سب عزیزوں سے اساتذہ سے یہ کہوں گا، نقطہ سمجھا را صلاح عام دے از نبی امی پیغام دے، کہ سارے لوگ جو ان کو عام آواز ہے میری طرف سے کہ جو جی چاہے پوچھیں، مگر جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا پوچھیں وہ جس کے بارے میں آپ کے ذہن میں کھرج رہا ہے، جو ہے نا کہ دوسروں کو تنگ کرنے کے لیے یا ان پر تان کرنے کوئی فائدہ نہیں. وہ مولویوں والی باتیں مناظران باتیں مسجدوں میں ہوتی رہتی ہیں، آگ لگی ہوئی ہے، کوئی فائدہ نہیں. آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کوئی دین کے بارے میں اشکال ہے، اللہ تعالیٰ ہیں، رسول اللہ ہیں، قرآن ہے، آخرت ہے، جو دین کی بنیادیں ہیں ان کے بارے میں کھرج رہا ہے، تو وہ آپ پوچھیں جس سے مجھے بھی فائدہ ہو، آپ کو بھی نفع پہنچے. شرارت کی بات جو ہے وہ صرف فساد کا ہی باعث بن سکتی ہے، اس سے نفع کوئی نہیں. اللہ توفیق دے، بلا تکلف اور بلا جھجھک آپ سوال کریں. کسی بچے کو تکلف کی یا ہچکچانے کی ضرورت نہیں، کھلے دل سے سوال کریں آپ لوگ. انشاءاللہ یہ مجلس پھر مفید ثابت ہوگی اور اس سے نفع ہی ہوگا انشاءاللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں صبح صبح سیر کرتا ہوں، ایک حدیث یونیورسٹی میں لکھی ہوئی ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی کسی قوم کا معزز آدمی ہے تو اس کا احترام کیا جائے. تو معزز آدمی قرآن پاک اور اسلام کے حساب سے کون ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے جو روایت رسول کریم علیہ السلام کی بیان فرمائی کہ کسی قوم کا جب کوئی مزد آدمی را جاکم کریم و قوم فکرم اس کا احترام کرو، اس میں صرف دین کے لحاظ سے جو صاحب کرامت بات نہیں وہی مراد نہیں. کسی گروہ کا بھی آدمی جو ان میں مزد سمجھا جاتا ہے، مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، ہمارے پاس آئے تو اس کے مقام و مرتبہ کے مطابق ہمیں پروٹوکول دینا چاہیے. اللہ کے رسول کے پاس بھی جب لوگ آتے تھے نا، آپ بالکل ان کے مراتب کا لحاظ کر کے کہ اس قوم میں اس کی کیا حیثیت ہے پورا پورا احترام کرتے تھے. لوگ یہ اثر لے کر جاتے تھے کہ اللہ کے رسول کی نگاہ میں سب کی قدر ہے. اس لیے دینی لحاظ سے جو کریم ہوگا متقی ہو تو پھر زیادہ احترام کا مستحق ہے، مگر اگر کوئی دوسرا بھی ہے عمر کے لحاظ سے بڑا ہے یا کسی مرتبے کا حامل ہے، کسی پوسٹ پر ہے یا ان کا پادری اور پیشوا، ہمیں اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا چاہیے. وہ یہی اثر لے کر جائے کہ اللہ کے رسول کی تربیت سے یہ لوگ مہذب ہیں، شائستہ ہیں، سلجھے ہوئے ہیں. بد تہذیبی جو ہے نا یہ دین گوارا نہیں کر، کسی کے ساتھ بھی ہم برے طریقہ سے پیش ہیں غلط. جی نماز کے متعلق جی جی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے رہے تو یہ عام روایت سننے میں آئی ہے کہ 50 نمازیں ملی آپ جب اللہ تعالیٰ کہاں سے اچھے مولا سے لے جاتے ہیں، دوسرا طرح سے ملاقات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کیا میرا تو فرماتے ہیں 50 نمازیں. تو انہوں نے عرض کیا کہ یہ 50 نمازیں آپ کی امت نہیں پڑھ سکے گی، لہٰذا تو کام کر
इस वैद की कहां तक सही है कि फिर पांच हो गए। डॉक्टर साहब ने जिस हदीसे पाक का हवाला दिया ये रिवायत बिल्कुल मौत पर है। मेरे इस दौर में लोग अकली हदा अपने आप को कहते हैं रोशन ख्याल है, तो हर चीज का मजाक उड़ाते हैं, बजाय इसके कि वो इलम वालों की तरफ रजू कर रहे हैं और जानने वालों से पूछें कि इसकी सही तशरीह क्या, अपनी तरफ ले लेते हैं और उस पर तमस्कर उड़ाते हैं, ठट्ठा करते हैं। तो ये हदीस भी अंदर में बागीचा अतफाल बनी है, लोगों ने खेल बना रखा कि अल्लाह ने 50 की, मूसा अलैहिस्सलाम ने मशवरा दिया फिर गए यूँ, बात को समझते नहीं। हदीस पाक बिल्कुल ठीक है, सही बुखारी मुस्लिम दुनिया के जितने ज़खीरे हैं ना हदीस के मुस्तनद तरीन, उनमें है ये बात, शिया सुन्नी सब में है, बिल्कुल ठीक है बात। मामला क्या, अल्लाह ताला की आन नमाजें पाँच ही थी शुरू में भी, तवज्जो से मेरी बात सुनना, पाँच ही थी मगर सवाब के लिहाज से 50 थी, क्योंकि कुरान मजीद कहता है ना कि नेकी करोगे तो कम अज़ कम उसका बदला 10 गुना है, सवाब के लिहाज से वो 50 थी, गिनती में पाँच ही थी, मगर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल उसको लिटरली लिया, आपने जो लफ्जी बयान था ना अल्लाह का 50, आपने ही रोजद नहीं की। ये है मकाम तस्लीम कि सर तस्लीम खाम है, वहीं आप बहाने बनाने शुरू कर देते हैं कि इसकी ये तशरीह थी, ये नहीं आपके मकाम के मुनाफी है। और जब मूसा अलैहिस्सलाम से मिले तो उन्होंने जो तजर्बे की बात थी बनी इसराइल में उम्र गुजारी थी, उन्होंने कहा या रसूल जो मतलब आप ले रहे हैं ना कि 50 ही ये नहीं पढ़ी जाएंगी, मैंने अपनी उम्र में तजर्बा किया, आप अल्लाह की तरफ जाएँ, आप अल्लाह की तरफ गए, अल्लाह ताला ने 5 कम कर, अब 10 हैं, 10 हैं नीयत के मुताबिक, अगर बिल्कुल आला नीयत है 50 का सवाब मिलेगा अब भी 5 का, और अगर नीयत में कुछ कमी है 45 रह जाएंगे, अगर इससे ज़्यादा कमी 40 रह जाएंगे, जितनी जितनी नीयत में ख़राबी आती जाएगी सवाब कम होता जाएगा। 9 मरतबा हजूर गए, 5 कम होती थी, 5 रह गई, यानी ये एक इस्तियारे की ज़ुबान में समझाया गया। आखिर में ईरान भी यही हुआ कि अल्लाह के यहाँ बात नहीं बदलती, 50 ही मैंने अपने बंदों के लिए रखी है सवाब के लिहाज, आखिर में अल्फाज होते हैं कि सवाब अब भी 50 का है, 5 लफ्ज आए माज बदरुल कौल लदैया, मेरे यहाँ बात नहीं बदलती, अगर ज़ाहरी मतलब है तो फिर तो बदली कि 50 से पहले नहीं, पहले भी बात यही थी कि वह बलिहाज सवाब 50, मगर हजूर का जो मकाम था तस्लीम का, वहाँ हिला बहाने कि नहीं बस हम थोड़ी पढ़ेंगे, आपके लायक नहीं था। मूसा अलैहिस्सलाम ने मशवरा दिया हजूर भाई के कहने पर गाला ने कहा ठीक, 5 जितनी जितनी नीयत में कमी आती जाए कम होता जाए। शाह वली रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि वो जुबान इस्तियारा जो है ना उसके लिहाज से 50 थी, वरना हकीकत में उस वक्त भी 5 ही थी। अल्लाह के रसूल ने जब मान लिया कि सर तस्लीम खाम है जो मिजाज याड़ में आए, मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर गए तो अल्लाह ताला ने कदर की और साथ साथ वादे किया कि जूं जूं नीयत में कुछ कमी आती जाएगी नक्स उतना ही सवाब कम होता जाएगा। जी नहीं, मूसा अलैहिस्सलाम को भी डॉक्टर साहब एक ही वक्त में आपने नहीं देखा कि यहाँ कब्र में है, यहाँ मस्जिद में है, यहाँ आसमान पर, मुख्तलिफ वक्तों में, जैसे अब मैं मिलर टाउन में था अब यहाँ हूँ तो टाइम बदल गया ना, जब कब्र में देखा वो और वक्त था, फिर वो मस्जिद अक्सा में चले गए और टाइम था, आसमानों पर मुख्तलिफ औकात में, ये जो है ना कि एक ही वक्त में एक आदमी मुतअद्दिद जगहों पर हो, मुख्तलिफ वक्त, वो बात करते हैं फिर, पहले ये बात क्लियर हो कि एक तो ये बात जो मशहूर है कि आपने मस्जिद अक्सा में इमामत कराई अम्बिया अलैहिस्सलाम, ये भी बात ठीक नहीं, इमामत आपने कराई है, अम्बिया अलैहिस्सलाम ने आपके पीछे नमाज पढ़ी है, मगर वो कहाँ पढ़ी है ये कोई क्लियर बात नहीं। जो कहते हैं ना कि जाते वक्त आपने पढ़ाई अम्बिया अलैहिस्सलाम जमा हो गए, फिर इमाम इब्न कसीर के जहन में सवाल पैदा हुआ, बिल्कुल ये सवाल वैलिड है कि जब यहाँ मिले तकरीरें हुई स्टेजों पर चढ़कर उन्होंने अपना तारुफ कराया, जब आसमान पर पहुँचे तो फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछना शुरू किया कि ये कौन है ये कौन हर आसमान पर, तो इतनी जल्दी भूल गए, उन्होंने फिर जान छुड़ाई कि नहीं वापसी पर हुआ।
हजूर जब आए जुलूस बनता गया, अपने मकामों से अम्बिया आते गए और फिर सारे जो थे मस्जिद अक्सा में आपके विजय नमाज कर पढ़ के वो अपने मकामों की तरफ तशरीफ ले गए, हजूर मक्का की तरफ आ गए। उन्होंने इसका हल ये किया कि वापसी पर हुआ, मगर मैंने जब मजीद तहकीक की तो देखा कि सिरे से जिक्र ही नहीं सही है जिसमें कि वो मस्जिद अक्सा में नमाज हुई थी। इसलिए बोर बैठने जिनमें आसमान का जिक्र है वो ज़्यादा मकूल कि सारे अम्बिया का इजमा आसमान पर हुआ, वहाँ आपने उनकी इमामत कराई। जो कब्र में देखा वो दूसरा मौका कि आप गुजरे और आपने देखा। अब रह गया सवाल आपका कि आज आ सकते हैं, कोई बंदिश नहीं, आने में अब भी कोई रुकावट नहीं, अल्लाह की मर्ज़ी है। अगर किसी नबी अलैहिस्सलाम को वह इजाज़त दे पहले हों या हुज़ूर अलैहिस्सलाम हो और वो चले जाएँ वहाँ, तो दीन इसमें कोई रुकावट नहीं डाल, मगर उसका सबूत होना चाहिए। हम अपनी तरफ से गढ़ लेना कि इस महफल में आए हैं तो ये तो कोई बात नहीं, हमें को पता भी हो कि दीन कहता है या किसी ने आंखों से देखा फिर तो बात है। खाम खाई अगर हम तसव्वुर करें तो वो डॉक्टर साहब बस एक दिल को खुश करने वाली बात है ना, प्रूफ होना चाहिए, बाकी रुकावट नहीं, बिल्कुल कोई रुकावट नहीं। अल्लाह ताला जहाँ चाहे अपने अम्बिया अलैहिस्सलाम को इजाज़त दे दे और या को दे दे। जी ये जुराबों का जो मसला है इसके मतलब क्या? पहले तो डॉक्टर साहब जैसे आपने फरमाया ना, आप हज से वापस लौटे हैं, इंतहाई खुशी हुई, अल्लाह ताला आपके लिए यह हज मुबारक करे। मैं वही दुआ करूँगा जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला नुमा जब किसी हज करने वाले से मिलते थे ना, तो ये रिकॉर्ड ही हो जानी चाहिए प्यारी दुआ कि जब मिले आप तो उससे कहें बर अल्लाह हज्जा का वक़ाबिला नसो का अखला फनाह का, अल्लाह ताला तेरा हज हज मबरूर करे जो अल्लाह के यहाँ कबूल है और तेरे मनासिक कबूल फरमाए और जो खर्च तूने किया है इसके बदले में अल्लाह ताला और भी। तो अल्लाह ताला सारे जाने वालों का हज कबूल फरमाए, जो नहीं गए उन्हें भी मौका दे। वाकई हरमैन की ज्यारत से बढ़कर कोई दौलत नहीं, बंदा है मोमिन अगर उसके अंदर ईमान की रमक हो ना तो वो महसूस करता है कि मेरा इस नेमत से महरूम रहना इंतहाई खसारे की बात। सबसे पहले करने का काम यही है कि मक्का जाने आने का खर्च हो जाए और थोड़ी देर के लिए घर वालों के लिए वो खर्च छोड़ सकता है ना, तो पार लगा कर उठ जाना चाहिए। हरमैन की हाज़िरी से महरूम अगर रहे कलमा गो आदमी तो बदबख्ती है। तो जो डॉक्टर साहब ने पूछा जुराबों के मसे इस बारे में आप सुन लें, दीन अल्लाह का आसान अद दीन व युसर, हुज़ूर ने फरमाया अल्लाह ने दीन आसान उतारा है। खुद कुरान में अल्लाह कहता है युरीदुल्लाह बिकुम युसर, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियाँ पसंद करता है, तंगी नहीं देना चाहता, इसलिए नरमियाँ उसने बहुत रखी हैं और वो रुख्सतें जो है ना बिल्कुल खुले दिल से कबूल उनको करना दी, खुश होकर करें कि अल्लाह तेरा इनाम है तूने अपने रसूल के लिए ऐसा आसान दीन उतारा, बजाय कि हम यहूदियों की तरह करें कि अल्लाह ने कहा कोई गाय तबाह कर, कोई गाय पकड़ते ठीक मगर कहने लगे किस उम्र की हो किस रंग की हो फलां, अपने लिए दीन कर लिया मुश्किल। अल्लाह ने वाकई इसीलिए सुनाया कि मीन देखना नहीं करा करो, तो अल्लाह ने ये हुक्म दिया कि पाँव नंगे हैं तो धो लो, पाँव अगर आपने किसी चीज़ में लपेटे हैं वो चमड़े के हों खुफैन मौजे कपड़े की जुराबें हों जौराबैन उसको कहते हैं, कोई चीज़ हो ना अल्लाह कहता मैं नहीं कहता कि उतारो। अगर वजू करके आपने पहने थे ना तो वतन में रहते हुए आप एक दिन एक रात अगर नहीं उतारते तो जब वजू का वक्त आए ऊपर हाथ फेर लें, गीली भी नहीं करना कि ज़्यादा कई लोग नहीं मसा करना जानते ऊपर लीटे पारी लगाते, फ़ायदा क्या हुआ सारी जुराबें गीली हो गई तो पहले से मुसीबत बढ़ गई, सिर्फ उंगलियों की लकीर उंगलियों से लेकर ना पिंडली तक इस तरह हाथ खेर दें बस मसा हो गया, बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपने नंगे पाँव धोने थे, उतना ही है इसका सवाब। रसूल करीम अलैहिस्सलाम से वाज़े है। अब मौज़ों की बात करते हैं, मौज़ों का लफ्ज़ तो अलग है, वहाँ खुफैन जौरबान अलग है, अल्लाह के रसूल ने जुराबों पर भी मज़ा किया है मौज़ों पर भी मज़ा किया। और 14 के करीब सहाबा हैं जिनके नाम हज़रत इमाम दाऊद ने लिखे इब्ने हज़म ने, जो बिल्कुल कपड़े और दूसरी ऊनी जुराबों पर मसा करते, बस वज़ू करके पहनी, उस वक्त जब आपने पहनी थी आप वज़ू थे, फिर जो है ना वतन में हों तो एक दिन एक रात, मुसाफिर हैं तो तीन दिन तीन रात आपके लिए रुख्सत है, आप उन पर मसा कर सकते हैं बिल्कुल जायज़। इस पर पूरा रिसाला अल्लामा जमालुद्दीन मशकी ने अल मसअल अल जौरबैन लिख दिया, उर्दू में अब उसका तर्जमा भी हो गया इसी पर, देख लो कितनी हदीसें जुराबों पर मसे की और साहबा ने किया। हमारे अहले हदीस भाई नमाज़ों
نماز تہجد کے لیے اذان دیتے ہیں اور فجر کی اذان اور تہجد کی دونوں اذانوں میں اذانوں کو لوٹاتے بھی ہیں, تو کیا یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہے یا صحابہ کی سنت کے مطابق ہے؟ تہجد کے لیے جو اذان ہے نا کہ لوگوں کو جگایا جائے کہ وہ تہجد کی نماز پڑھیں, یہ تو ڈاکٹر صاحب دین میں نہیں ہے, نہ اللہ کے رسول نے دی نہ کوئی آپ کے صحابہ نے دی. جو اذان ہوتی تھی اذانیں باقی فجر کے لیے دو ہی ہوتی تھیں, ایک عین ٹائم پر جب ہو جاتا وقت, ایک اس سے پہلے تھوڑی دیر, مگر وہ تہجد کے لیے نہیں تھی. اس میں الفاظ ہیں لیرجع قائمک, تاکہ جو تہجد پڑھ رہے ہیں ان کو ہٹا دیا جائے, ان کو اب نوٹس دے دیا جائے کہ وقت بالکل قریب ہے, اب آپ تھوڑا سا ریسٹ کر لیں اور اگر تازہ وضو کرنا کر لیں. وہ یوں کہ نائمکم, جو سوئے پڑے ان کو جگا دیا جائے کہ اب تو جماعت ہونے کا وقت آ گیا, کیونکہ دوسری اذان جو ہوتی تھی بالکل فجر طلوع ہونے پر, اس کے بعد اکثر زیادہ وقت نہیں ملتا تھا, یہ جو نا ڈیڑھ گھنٹہ یاد آ گیا ٹر نہیں, بس دو سنتیں پڑھی, پچاس ایتیں آدمی پڑھ سکتا تھا, دس منٹ صرف جماعت کھڑی ہو جاتی, بہت اندھیرے میں غرض لمبی ہوتی تھی, سو کے قریب آتے ہیں ٹھہر ٹھہر کر, اس لیے روشنی ہو جاتی. تو اس لیے کہ اگر عین وقت پر بھی اذان رہتی صرف ایک ہی تو کئی لوگ جماعت سے رہ جاتے, ان کو تھوڑی دیر پہلے یہ نوٹس ہوتا تھا. اسی لیے حدیث میں آتا کہ فرق اتنا ہی تھا کہ ایک مؤذن اترتا تھا دوسرا چڑھ جاتا, کوئی زیادہ فرق نہیں تھا. تہجد لوگ پہلے اپنے شوق سے پڑھ رہے ہوتے, ان کے لیے آتا کہ ان کو ہٹایا جائے یہ اذان, اور وہ چونکہ بالکل تھوڑے فاصلے سے ہوتی تھی, لوگ کئی مرتبہ رمضان شریف میں پریشان بھی ہو جاتے تھے کہ اذان ہو گئی اب کھانا چھوڑ دیں. آپ کو پھر یہ وضاحت کرنی پڑی کہ بلال جب اذان کہے تو کھانا پینا نہ چھوڑو, وہ ابھی رات ہوتی ہے تمہیں اطلاع دینے کے لیے وہ اذان دیتا ہے. جب ابن ام مکتوم اذان دے گا نابینا صاحبی, وہ چونکہ جب فجر ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ فجر ہوگی, وہ عین ٹائم پر دیتا, اس وقت کھانا پینا بند کرو. یہاں بھی لوگوں نے غلطی کر لی, خاص کر اہل حدیث حضرات تو بہت کرتے ہیں کہ کھانا پینا رکھا ہے پاس ہی چائے وغیرہ, دوسری اذان کے بعد پیتے کھاتے رہتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں حضور نے کہا بلال اذان دے, بلال کی اذان تو پہلے ہوتی, اس وقت تو سحری کے وقت ہوتا تھا. بات تو ابن ام مکتوم کی تھی کہ جب عین ٹائم پر اذان, اس کے بعد آپ نے کب اجازت دی ہے؟ وہ تو ایسے ہی ہے جیسے آپ مغرب سے ایک سیکنڈ پہلے کھا لیں, جیسے وہ تباہی ایسے ہی ہے, شروع ہو گیا روزہ آپ کھا لیں. وہ بلال رضیوں کی اذان جو پہلے ہوتی تھی دس پندرہ منٹ, اس کے بارے میں کہا کہ بلال کی اذان پر کھانا پینا نہ چھوڑو, وہ ابھی رات ہی ہوتی ہے, اور جس غرض سے وہ دیتے تھے کہ تہجد والے ہٹ جائیں اور سوئے اٹھ کھڑے, تہجد کے لیے الگ اذان نہیں ہوتی. جس نے بھی یہ باب باندھا نا عنوان یہ ڈاکٹر صاحب کہ فجر کے لیے فجر ہونے سے کچھ دیر پہلے اذان, فجر کے لیے اذان تھی تھوڑی دیر پہلے, ایسے ہی سمجھیں جیسے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے جمعہ کے لیے دو اذانیں تجویز کر دی. آپ کے زمانہ میں اور حضرت ابوبکر عمر رضی اللہ کے زمانہ میں ایک ہی اذان ہوتی تھی جمعہ کے لیے بھی, مگر ہوتی تھی عین ٹائم پر, شوق سے لوگ عید کی طرح صبح سے نہا دھو کر غسل کر کے کپڑے پہن کے مسجدوں میں ڈیرا لگا لیتے تھے, نفل پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں, درود شریف پڑھ رہے ہیں, جب دن ڈھلتا حضور منبر پر بیٹھ جاتے, اذان ہوتی خطبہ ہو جاتا اور لوگ جاتے, تو ابھی سایہ بھی دیواروں کا نہیں ہوتا تھا. مگر جب شوق گھٹ گیا اور مدینہ ہو گیا بڑا, حضرت عثمان رضی نے کہا اگر وہی اذان رہی تو خطبہ ہونے تک تو یہ لوگ رہ ہی جائیں گے, اس لیے پہلے ایک اذان کہلوائی پہاڑی کے اوپر کے لوگ اکٹھے ہو جائیں پھر عین ٹائم پر. اس طرح کا یہ حال ہے کہ فجر کے لیے تیاری کے لیے تھوڑی سی دیر پہلے ایک اذان, دوسری عین وقت پر تہجد کے لیے کوئی مشکل اذان نہیں. اذان کا لوٹانا ترجیح ریپیٹ کرنا یہ سنت. اب ہوا یہ کہ مدینہ منورہ نے کھلے دل سے اسلام کو قبول کیا, جنگ کی نوبت نہیں آئی, خود مدینہ کے لوگ مکہ معظمہ گئے, اب بھی یادگار مسجد وہ مسجد عقبہ میں وہ مسجد بیت العقبہ موجود ہے جہاں حضور علیہ السلام نے مدینے والوں سے بیعت لی, انہوں نے شوق سے سلام قبول کی, یہاں دہرانے کی ضرورت نہیں پڑی, بلال رضی اللہ عنہ جو اذان کہتے تھے وہی جو ہم عام یہاں کہتے ہیں. مگر مکے نے بڑی مخالفت کی, اس کلمے کے دشمن رہے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ نہیں مانیں گے, اللہ اکبر کو تو مانتے تھے کہ اللہ بڑا ٹھیک ہے, مگر جب بات آتی کہ اس کے ساتھ شریک کوئی, وہ تنہا کائنات کا مالک کرتے نہیں نہیں, اس نے بہت سے شریک رکھے ہوئے ہیں, اس کے پیارے ہیں, وہ چلا رہے ہیں کاروبار, شریک مانتے ہیں, اور اشہد اللہ محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے تھے کہ تجھ کو پیغمبر نہیں مانے. جب فتح ہوا تو چونکہ طاقت کے ساتھ تھوڑا کیپٹل تھا, دس ہزار کے لشکر نے قبضہ کیا تھا, اس لیے حضور نے جب مؤذن مقرر کیا حضرت ابو معذورہ کو تو فرمایا شہر میں دوبارہ کہنا, دو بار یہ کلمے دہرائے جائیں گے, پہلے اشہد اللہ الہ دو بار کہو, اشہد محمد رسول اللہ ذرا ہلکی آواز سے پورے زور سے نہیں,
बाद में फिर पूरा जोर लगा कर एड़ियाँ उठा कर अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अशहदु अन्ना, ये मक्का मैदान यही हुजूर ने राय की कि ये शहर मुखालफत करता था, इन्हें बार बार सुनाना चाहिए कि कहाँ तुम्हारा इनकार लगा लिया जोर, अब आ गया दीन गालिब, यहाँ कलमा जिससे तुम नफरत कर रहे तुम्हारे कानों में ठोंसा जाएगा। और नफरत इतनी थी माज़ल्ला ज़ालिमों के दिलों में कि जब मक्का फतह हुआ, कई ताज़ा ताज़ा मुसलमान हुए थे, कई अभी नहीं हुए थे, हरम के सहन में बैठे हुए थे, रसूलल्लाह ने हज़रत बिलाल रज़ी को हुक्म दिया कि काबा की छत पर चढ़ कर अज़ान करो। अब काबा की छत पर बिलाल, जो गलियों में घसीटा जाता था, जिसके पर पत्थर रखते थे, जिस गरीब पर जुल्म किए थे और जिसको वो समझते ये भी कोई इंसान है, ये हबशी और गुलाम, वो काबे की छत पर खड़ा और अज़ान कह रहा, तो इन पे सीनों पर सांप लौट गया, आग लग गई। एक ने तो कहा कि बहुत अच्छा हुआ मेरा बाप माज़ल्ला इस गधे के हींगने की आवाज़ सुनने से पहले मर गया, ये बकवास की। दूसरे ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, अल्लाह के रसूल तशरीफ लाया, आपने कहा अब भी तुम बंदे के पुत्र नहीं बने, इंसान नहीं बने, क्या बक रहे थे, कहाँ बने, फरमाया ये कह रहे तुम्हारे पले कुछ नहीं रहा, तुम्हारे शहर पर कब्जा अल्लाह ने मुझे दिला दिया और तुम्हारी सारी कोशिशें हवा होकर उड़ गई, अब भी तुम बकते हो कि ये गधा हिंग रहा। तो ऐसे लोगों के लिए फिर डॉक्टर साहब यही तजवीज़ कि मक्का में ये दोहराया जाए, इसको तर्जी अरबी ज़बान रिपीट किया जाए, वहाँ अजान यही थी बिलाल रज़ी की, मदीना में वही सादा, मक्का में अबू महज़ूरा और उनकी औलाद यही थे, दोनों सुन्नत। अब हम दोनों पर अमल करें ना, किसी नमाज में वो कह लें कि सही सुन्नत तो यही है। पुराने पाक में बहुत सी आयात हैं जो मखसूस लोगों के लिए मखसूस वक्त के लिए नाज़िल हुई, जी इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखसूस लोगों के लिए हैं। एक आदमी है वो रोज़ा उसका टूट जाता है, वो कहता है यार मैंने रोज़ा तोड़ दिया, तो मैं आखिरी उसकी बात करता हूँ कि खजूरें आई उसको दे दी, उसका फुकराना भी हो गया, लेकिन अब ये वो कानून नहीं है, वो उस शख्स के लिए था, कानून नहीं है। इसका मतलब ये है कि अजान का लौटाना मक्का शरीफ में था मखसूस मकसद के लिए और उन लोगों के लिए जिनको बताना था कि अब अशहदुल्लाह हो चुका है, नहीं ये ठीक है, मदीना शरीफ में अजान नहीं दी थी, इसका मतलब कि अब उसकी जरूरत नहीं थी। हाँ आपकी बात भी बेवजन नहीं है, मगर इसके अलावा भी फिर दूसरे शहरों में बिल्कुल बसरा कूफा में दोहरी भी होती रही, इकारी भी होती रही, उम्मत ने ये मफहूम नहीं लिया कि ये वहाँ के लिए वो आगाज़, इसीलिए बाकी वो जो है ना रोज़ा तोड़ने वाली बात वो भी डॉक्टर साहब ठीक नहीं कि उसी के लिए था। अब भी अगर कोई आदमी ऐसा होगा ना उसके पल्ले कुछ नहीं तोड़ बैठा और हम उसकी मदद भी करें मगर वो कहे मेरे तो अपने बच्चे मर रहे हैं, तो हुक्म अब भी उसको हम नहीं देंगे कि बस जा यार तौबा करो अपने बच्चों को खिला दे, अल्लाह के रसूल का वो नरमी वाला हुक्म बंद नहीं, हालत देखेंगे कि बहाना तो नहीं बना रहा, अगर वाकई वो ऐसा ही हुआ तो फिर डॉक्टर साहब हम क्यों लठ लेकर उसके पीछे पड़ेंगे। वो गरीब ने कहा कि अल्लाह के रसूल मेरे घर से ज़्यादा कौन गरीब है कि मैं ये उसको देता फिरूँ, मेरे तो अपने पूछे बच्चे, इसीलिए आप इतना हंसे कि आपकी डाढ़े मुबारक नहीं होती, बहुत आप हंसे कि यार अजीब बात है, रोज़ा भी तोड़ा हमने पले से खजूरें ली और घर को ले गया, ये है आसान दिन। कोई मौलवी होता तो कहता नहीं बस अब इतने गरीबों को खिलाना ही पड़ेगा, खा कर्ज़ा लेकर दो, नहीं अल्लाह के रसूल हकीम थे रहीम थे, हर शख्स को देखते थे कि इसके क्या हालात। जी जी फरमाएं। मेरे भाई एक तो जैसे डॉक्टर साहब ने गुजारिश की थी मैं भी करूँ, आप बात बेशक बरेली हजरात की पूछें, वो मेरे भाई या दूसरों की पूछें, मगर ये टर्म है ना इस्तेमाल किया करें कि जो बंदी ये कहते हैं बरेली ये, इस तरह की बात ना हमारे इस मजमे में या महफिल में मुनासिब नहीं नज़र आती। मैं समझता आप सब फराख दिल लोग हैं, पढ़े लिखे, बात वैसे पूछ रहे हैं कि ये बात लोग कुछ करते हैं क्या, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम भी जब कहते थे तो आप जानते ना कि लोगों को क्या हो गया, वो ऐसी बातें नाम नहीं लेते थे, हिकमत की बात है, हमने जोड़ना है सिर्फ सब भाई हैं मेरे। तो ये जो है ना पहली बात तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम की सुन्नत जो है ना वो है कि फजर की सुनतें आप बहुत हल्की पढ़ते थे, इन में क़िरात लंबी नहीं होती थी, कुल या अय्युहल काफिरून कुल हुवल्लाहु अहद, ये आप पढ़ते थे इन दोनों, बल्कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं मैं तो समझ लूँ शायद इसमें सूरह फातिहा भी पढ़ते थे, बहुत हल्की, इस तरह इसलिए लंबी जो पढ़ते हैं ना ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है, ऐसा नहीं करना चाहिए।
इन सुनतों को बहुत जल्दी पढ़ना चाहिए, छोटी छोटी सूरतें। और ये दो सूरतें जो है ना, पहली फजर की सुनतों में और इसी तरह मगरब की दो सुनतों में भी आप पढ़ते, जो बाद में पढ़ी जाती ना, और जो तवाफ़ के बाद भी हम मकाम इब्राहिम पर पढ़ते हैं, तवाफ़ की रखते हैं, उनमें भी ये इतनी आला सूरतें तौहीद की कि इनके मुकाबला में कुरान में तौहीद का बयान और कहीं ऐसा मुख्तसर और वादे नहीं। सूरह इखलास तो ऐसी है कि बिल्कुल हर शख्स जो मजाहब से वाकफ़ है, हिंदुज़म पढ़ें, बौद्धज़म पढ़ें, यहूदियत, ईसाई, सारे जहान की गुमराहियों का आप खुलासा निकाल दें तो ये चार आयतों में उनका रद्द कर दिया गया, एक एक जड़ पर कुल अड़ा चढ़ा दिया गया। इसीलिए ये इखलास कहलाती है कि तौहीद को बिल्कुल निखार देती। तो लंबी सूरतें नहीं पढ़ना चाहिए इस बहाने से कि लोग मिलते हैं, लोगों को आ पाना चाहिए, नहीं आए तो उनको कहें कि जब जमात खड़ी हो गई ना, अब सुनते नहीं पढ़ने नहीं। एक तो लंबी पढ़ना गलत, छोटी सूरतों से हजूर ये रखते हैं पढ़ते, दूसरा जो है कि जमात होते हुए पढ़ते हैं, ये बिल्कुल ख़िलाफ़ सुन्नत बात। इसमें बरेली देवबंदी कोई बात नहीं, वाज़े बात है कि अल्लाह के रसूल हुजरा से बाहर तशरीफ़ लाए, बिलाल इकामत कह रहे थे और लोग पहले की सुनतें पढ़ रहे थे, नए नहीं आए थे, पहले की शुरू थी। आपने फरमाया सलातान है माँ, एक वक्त में दो नमाज़ें, उधर जमात खड़ी हो गई, तुम सुनते पढ़ते फिर इज़ा क़ीमत सलात फरा सलात अल मकतूबा, जब नमाज खड़ी होगी फ़र्ज़ों के कोई अलावा कोई नहीं। अब बहाने नहीं बनाने चाहिए, फलां इमाम ने ये कहा, उनको अगर नहीं पता चल सका हमें भी पता चल गया कि हुज़ूर ने ये फरमाया। अब इसके मुकाबले में किसी का कौल नहीं सुना जाएगा, कोई शख्स अल्लाह अकबर जब तकबीर कहने वाला कह दे उसके बाद सुनते ना शुरू करें। बल्कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहबज़ादे अब्दुल्ला तो हाथ खोल देते, पहले से कोई पढ़ रहा तकबीर हो रही वो जाकर हाथ खोल देते, क्या कर रहा है, जमात के साथ फ़ारन हो, जमात के साथ पढ़े। अब जो मुसीबत है वो ये कि चूंकि ये फ़र्ज कर लिया कि फजर की नमाज के बाद वो सुनते नहीं पढ़ सकता, जोर की छुट्टी के बाद में पढ़ सकता है, ये कहते हैं कि नहीं फजर की सुनते नहीं पढ़ सकता, अब सूर्य निकले पड़े, उस मुसीबत से जान छुड़ाने के लिए ये हल निकाला कि वो इधर उधर होकर ना पढ़ ले, गलत बात। अब कुछ कहते हैं कि अल्लाह अकबर भी अगर मिल जाए तो याद में पढ़ ले, कुछ कहते हैं नहीं एक रकत तो पूरी मिलनी चाहिए दूसरी, ये सारे अपनी तरफ से क्या असर अंदाजे। हुजूर का वाज़े हुक्म है कि जब इकामत हो जाए तो कोई नमाज नहीं सिवाय फर्ज। रहेगी बाद की बात, भाई जब आपके सामने एक शख्स ने उठकर नमाज के बाद दो रकतें पढ़ी और अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया कि फजर की नमाज तो दो ही रकतें, ये तुम क्या पढ़ रहे, उसने कहा अल्लाह के रसूल पहली दो रकतें जो थी वो मैं नहीं पढ़ सका, जमात में शामिल हो गया तो वो है। फरमाया फरायज़न, अगर वही दो रकतें तो फिर कोई बात नहीं, आम नफर नहीं तुम इस वक्त पढ़ सकते, अगर वो पहले ही छूटी हुई रखती, यानी सारे मसले उल्ट लिए, बकरा उल्टा लटका लिया, नहीं होना चाहिए। सुनतें मुख्तसर पढ़े, जमात हो रही है आया वो ना पढ़े, जमात के साथ शाम लो उठ कर बाद में पढ़े, सही मसला जो है वही। अच्छा जी फरमाए फरमाए जी। डॉक्टर साहब का सवाल बहुत अमली है क्योंकि औरतें जाती हैं, ये उनके लिए एक तभी बात है कि ये दिन आ जाते हैं तो फिर परेशानी भी होती है, तो इसलिए ये जो किसी आलमा ने कहा कि ये नाजायज़ और हराम है, ये गलत बात है, नाजायज़ कोई नहीं। ये तो सईद इब्ने मंसूर अपनी सुनन में नकल करते हैं ना, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से औरतों ने कहा कि हम ऐसी हालत में क्या करें जब दिन आ जाते हैं,
तो उस ज़माना में अब तो इलाज बहुत आगे बढ़ गया। उन्होंने कहा पीलू का दरख्त जो है ना, इसके पत्ते रगड़ कर इसका पानी निकाल कर पी लो, हैज़ रुक जाएगा। हैज़ को रोकने की तदबीर उन्होंने ज़माने में बताई। हराम नहीं कहना चाहिए नाना जायज़, अगर इस तरह काम चलता तो चला लें, बाकी परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अगर औरतें नमाज छोड़ देती हैं और बाद में उसकी क़ज़ा भी नहीं, तो उनका सवाब काम तो नहीं होता, बगैर कुछ किए ही उनको हमारे बराबर ही सवाब मिलता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ऐसा रोने की क्या बात है, ये तुम्हारे लिए एक तभी बात है, मर्द पढ़ते रहेंगे तुम बगैर पढ़े इन दिनों की नमाज़ें ले लो। इस तरह परेशान नहीं होना। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के साथ जो हज़रत उम्मे में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा थी, उनका भी सामने नमूना रखना चाहिए ना, ताकि बीबियाँ परेशान ना आ जाएंगा फिर क्या हुआ, आप घर बैठे हैं अल्लाह अल्लाह करें, मस्जिद में ना जाएँ, ये तवाफ उमरे ना करें, सवाब मिलेगा। आप खैमे में गए, उमरे का एहराम बांधा हुआ था, तो देखा कि आयशा रज़ी अल्लाह तआला रो रही, तो फरमाया क्या हो गया, क्या अल्लाह के रसूल मेरे दिन आ गए। आपने फरमाया ये रोने की कोई बात, हवा की बेटियों की किस्मत में अल्लाह ने लिखा, सारी औरतों को ऐसा होता, तुम मक्का जाकर अपने मकान पर ठहरो, जब पाक हो जाओगी नहा कर जाकर उमरा कर ले। मगर अल्लाह ने सारे मसले क़यामत तक हल कराने थे, अगर वो पाक हो जाती कर लेते तो कई बच्चियाँ जो जाती हैं बिल्कुल करीब ही गईं, अब वो पाक नहीं हुई, उधर हज का दिन आ गया जाने का, उनको ऐसा ही हुआ कि चार दिन हज को पहुँचे आप मक्का में, मगर वो पाक ना हुई, आठ को मना को आप रवाना हो गए। तो आपने फरमाया तू उमरा छोड़, गुसल करके ना नए सिरे से हज का लबैक पुकार, हज के लिए ले गए, क्योंकि हज तो बाहर के मना ना मना मैदान है अरफात, नमाज नहीं पढ़नी, जाना जिक्र अदकार करने सारे, तो फिर जब तुम पाक होगी, तो जब बाद में हज के आपने कहा कि तुझे ज़रूरत तो कोई नहीं, चलो एक सुन्नत थी बात उमरा रह गया तो खैर है, फ़र्ज तो हो गया। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम मेरे साथ जो सौकने ना मेरी दूसरी बीवी आपकी, उनका हज भी हुआ तो उमरा भी हुआ, मेरा हुआ सिर्फ उमरा हज, इसलिए मैं उमरे से महरूम रह गई। तो आपने उनके भाई को भेजा साथ अब्दुलरहमान मेरा भी बकर, तो वो ले गए मकाम तनीम से, वहाँ फिर राम बांधा और आकर अपना उमरा कर रही है, फिर हजूर के साथ रवाना होगी। तरीके सारे बता दिए गए हैं, अगर रुकना पड़ जाए तो इनकी मर्ज़ी के बगैर अल्लाह की तरफ से सवाब पूरा मिलता रहेगा, जिक्र अज़कार करें। एक मुसीबत बनती है कि जो हज तवाफ़ ज़्यारत है ना, उसके बगैर गुजारा नहीं होता, बाकी आखिरी तवाफ़ भी हजूर ने माफ़ कर दिया कि अगर औरतों का ऐसा हाल हो जाए तो तवाफ़ुल वदा माफ़ है, तवाफ़ुल वदा की कोई ज़रूरत नहीं, चली। और इस बारे में जैसे बात हो रही थी सुन्नतों की, ज़ेहन क्लियर करने के लिए कि सुप्रीम ला हजूर का फरमान है, किसी की नहीं चलती इसके आगे, कि मदीना शरीफ के लोग आए, उन्होंने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा कि जिस औरत को ऐसे दिन आ जाए, बाकी सब कुछ ने कर लिया था, चलने के वक्त तवाफ़ुल वदा रहता था, उन्होंने कहा माफ़ चली जाए। उन्होंने कही नहीं, हम नहीं मानेंगे, हमारे शहर के जो आलम है हज़रत ज़ैद बिन साबित, और ये कोई छोटे आदमी नहीं, कातबे वही थे, असल कातबे वही ज़ैद बिन साबित था, और बाद में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से कुरान जमा कराया, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु से कापियाँ करवाईं, कातिबुल नबी जड़ा ना कातिबुल बई बुखारी जी ने उनवान ज़ैदी, असल इसकी ड्यूटी, उसका फतवा था, नहीं करके आए रुकना पड़ा। इन्होंने कहा यार ना मेरी मानो ना ज़ैद की मानो, मदीना जाओगे ना, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु की वालदा जिंदा है उम्मे सुलैम, उनसे पूछ लेना हजूर ने क्या किया, फिर मसला हल होगा। जब गए उन्होंने पूछा तो उम्मे सुलैम ने कहा इब्ने अब्बास सच्चा ज़ैद का फतवा नहीं ठीक, हजूर ने हमें माफ़ी दे दी है कि बगैर तवाफ़ुल वदा की हम आ सकती। जब हज़रत ज़ैद से जाकर कहा, उन्होंने कहा अल्लाह अकबर, अब रसूल अल्लाह का फरमान आ गया, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के बाद मैं कौन हूँ, फैसला हो गया। तो ये ज़हन रखना चाहिए, ग्रोहों की बात पर जमे रहें तो आप देखेंगे क़यामत के दिन इमाम अबू हनीफा मालिक साहब जान छुड़ा लेंगे कि अल्लाह के बंदो हम नबी थे, हम आलम थे, अपनी कोशिश की थी, अगर तुम्हें पता चल गया था कि हजूर ने यह फरमाया तुम हमारी बातों पर जमे रहे, हमें बदनाम करते रहे, कोई इमाम ज़िम्मेदार नहीं होगा, वो हजूर के खादम हैं, दीन उन्होंने पहुँचाया, वो हमारे सर के ताज हैं, मगर फैसला हजूर का चले। तो अगर वो रोक लें किसी दवाई से वो भी गुंजाइश, हज़रत इब्ने उमर ने फतवा दिया, और अगर चलने दें रूटीन को तो इसमें भी कोई बात नहीं, बगैर कुछ किए उन्हें सवाब मिलता जाएगा। जी सफर में जो शादी ब्याह है वो हम कर सकते हैं नहीं कर सकते। दूसरा सवाल ये है
एक एक होता जाए ना, फिर मुझे भी याद नहीं रहे। एक तो आपने मुहर्रम अल हराम में पूछा शादी का मसले की हद तक तो किसी ग्रोह में भी मना नहीं है, ना शियों में ना सुनियों में कहीं नहीं आया कि मुहर्रम में शादी नहीं हो सकती। पहले भी होती थी, अब भी कोई करे तो कोई हराम नहीं, मगर अगर नीयत ये बद हो। कुछ लोग ऐसे भी ना, और बहुत बड़ी तादाद उनकी हो गई है, जो सिरे से कहते हैं कि इमाम हुसैन रज़ी तो बिल्कुल झूठे थे, वो बागी था, सरकश था, इसलिए सही कत्ल हुआ। इस नीयत से अगर कोई करे कि मैं उनके मरने पर खुश हूँ और इसलिए मैं खुशी की तकरीब करूँगा, तो ज़ाहिर बात है ये तो ईमान को छुरी फेरने वाली बात। अल्लाह के रसूल ने उन्हें जन्नत के शहज़ादे कहा और अपने बेटे का कहा, ये मेरे दिल के टुकड़े हैं। अब खुशियाँ मनाता कोई आदमी को मारे गए तो ठीक ही है, ये आप सिर्फ ज़बानी बात ना सुने, किताब में अनगिनत आ रही हैं, ज़ालिम मेंबरों पर कह रहे हैं। ये नासरी ग्रोह कहलाता था तारीख में, अब ये कुछ जोर पकड़ना जा रहा है। देवबंदियाँ रहे हदीसों में मेरे भाई, उनमें ज़्यादा ये बात फैलती जा रही कि नहीं सैयदना यजीद अमीर उलमोमिन रज़ी अल्लाह अन्हु, किताब में टाइटल पेज पर सैयदना अमीर उलमोमिन। तो अगर तो इस जहन का तो फिर मेरे बरखुरदार, मैं समझता हूँ कि उस शख्स का दीन से कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह के रसूल ने वाज़ेह फरमाया कि उस खुदा की कसम है जिसके हाथ में मेरी जान है, जो शख्स मेरे बैत से बूझ लेकर मरेगा वो जन्नत में कभी दाखिल नहीं। और आपने फरमाया अगर मकाम इब्राहिम और हजरत असद के दरमियान पाँव बराबर करके खड़ा रहे और नमाज पढ़ता रहे और रोज़े रखता रहे, मगर लाके अल्लाह व मुबग़ज़ुल अहले बैत मोहम्मद, मगर अल्लाह से जब मिले इस हाल में मिले कि उसके अंदर बुग़्ज़ो मेरे ख़ानदान के बारे में, दखल अन्नार जहन्नम में चला जाए। इसलिए नीयत का है, अगर तो ये बुरी नीयत है तो फिर शादी को क्या रोना, ईमान की खैर मनाए। और अगर वैसे ही कोई मजबूरी है कि चले जाना, बच्चे ने कर लेते हैं, तो कोई ऐसी बात नहीं, हराम नहीं। जी एक जिम्मेदारी है अल्लाह पाक की कि कब जान उसकी लेनी है, ये उसने लिखा हुआ है। एक काम है हमारे करने का, अल्लाह ने हमें नहीं बताया कि हमने किस तरह मरना। हम गलत काम करें, जहर खा लें, गाड़ी के नीचे सर दे दें, तो हम मुजरम ही हैं। अल्लाह के इलम में था उस वक्त मरना, तो अल्लाह का काम है, वो जानता था। मगर हमें तो नहीं कहा कि तुम मरते फिरो, हमें तो ये कहा कि अपने आप को कतल ना करो। हमें अपना काम संभालना चाहिए जो इंसानों के जिम्मे लगा, कि ये हलाल है, ये हराम है, ये तुम्हें करना। हम ये ढूंढने चल पड़े कि अल्लाह के पास क्या इल्म है, अल्लाह का इल्म हमें नहीं मजबूर कर। आपके उस्ताद आपकी हरकतों से अगर किसी जगह लिख भी लें कि ये बच्चा फेल हो जाएगा, आप अपनी नालायकी से फेल हो, मेहनत ना करें, तो किसी दिन डायरी निकाल लें कि उस्ताद जी ने लिखा था इसलिए मैं फेल हुआ। उस्ताद जी के लिखने से फेल नहीं हुआ, तेरी कमबख्ती से उस्ताद को लिखना पड़ा था। अल्लाह ने जो लिखा ना, वो हमें नहीं तंग करता कि हम खुदकुशी करें। अगर करेंगे तो अल्लाह ताला का इल्म कामिल है, वो जानता कि हरामी ये करें, गुनाह है, हराम है, इतना बड़ा जुर्म है। एक तो खुदकशी नहीं कहना चाहिए, एक आम तौर पर मैंने साधा सुना कशी, कशी नहीं कहना चाहिए, नस्ल कशी वो ठीक, नस्ल कशी कहें कि नस्ल आप बढ़ाते हैं जानवरों की, वो कशी है, कशीजन से, जो कुश्तन से है ना, ये मारने के माने, ये खुदकशी, ये हमले को भी कहते हैं खुदकश। खुदकश क्या, खुदकुश कहो कि अपने आप को मार। तो जुर्म इतना बड़ा आपने फरमाया, जिस आरे से कोई अपने आप को मारेगा ना, जहर से या खंजर से, दोजख में बार बार जिंदा किया जाएगा और उसी से वो मरता रहेगा, यही सजा उसको मिलेगी, अनगिनत मौतें कि भुगतता रहे। तो इतना जल्द बाहर निकला था कि मैं जान छुड़ाऊँ मुसीबतों से, भुगत फिर सब्र से काम लेना चाहिए। मुश्किल हालात में अल्लाह से मदद मांगे, खुदकुशी बहुत अल्लाह के नज़दीक जुर्म है। जी हाँ, बहुत अच्छी बात है मेरे भाई, जनाजा तो रोज़ सामने आता है, इसके लिए जानना तो चाहिए। हरम शरीफ में तो हर नमाज के साथ ही होते हैं,
तरीके मुख्तलिफ से परेशान नहीं होना चाहिए, इसको दीन की वसत समझना चाहिए। ये हमारी बेवकूफ़ी का हम समझ लेते हैं कि मेरे तरीके से ज़रा हट कर इसने पढ़ाया, क़यामत आ गई। क़यामत नहीं आनी चाहिए, आप लोगों को इल्म हासिल करना चाहिए, ज़हन खुला करना चाहिए कि ख़ुद अल्लाह के रसूल ने सहाबा ने कई तरह पढ़े हैं जनाजे। इसलिए जिस तरह भी कोई इमाम पढ़ा रहा ना, जैसे इब्न मसूद फरमाते हैं कब्बर मा कब्बर अल इमाम, जब तक तेरा इमाम तकबीरें कहता रहे क्या होगा कि हम शिया हज़रात के साथ अगर पढ़ेंगे वो पांच तकबीरें कहेंगे। अब हमारी सही हदीसों में कई मरतबा साहबा ने पांच तकबीरें कह दी, लोग बाद में परेशान हुए कि हम तो समझ के भूल गए, पर मैं अब भूल नहीं गए यार, तुम्हें बताया हजूर ये भी करते थे, कभी चार कहते थे कभी पाँच। और हज़रत अली रज़ी का सही बुखारी में कि अगर बदरी साहबी फौत होता था छः तकबीरें, तकबीरें बढ़ती जाती थी, दुआएँ होती जाती थी, और आम आदमी फौत होता पाँच, साहबा के अलावा कोई दूसरा होता चार। इसलिए इल्म हासिल हो जाए ना, तासुब ख़त्म, तशद्दुद का बेड़ा गर्क, आदमी का ज़हन खुला हो जाए, जहाँ जाता खुश। एक तरीका यार सरकार का ये था, दूसरा ये मेरे आका का तरीका, खुश होकर पढ़ता। जब बेइल्मी होती ना फिर तशद्दुद, जहालत से तशद्दुद जन्म लेता कि लोग समझते थे बस इल्म यही है, इसके बाहर सब गुमराही है, इससे बर्बादी होगी कि ये मस्जिद के मुल्ला हुजरा से निकल कर बाहर नहीं जाते कि दूसरों की किताबें पढ़ें और उनके दलाइल देखें कि उन्होंने हजूर से लिया, उनका भी सबूत नबी अलैहिस्सलाम से, इसलिए परेशान होने की क्या बात। और दुआओं के बारे में आप हैरान होंगे, ये तो हम कहते हैं आपको जनाजे की दुआ याद नहीं। मैंने अहादीस में देखा साहबा किराम के जनाजे जब पहुँचे कोई दुआ मुकर नहीं, उनकी अपनी ज़ुबान थी, ज़ुबान में जो जी चाहता था कहते। आप देखें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की दुआ छोटी थी, मगर ऐसी है कि मैं समझता इसके बाद कोई कसर ही नहीं रहेगी। जब वो नमाज जनाजा पढ़ते सिर्फ इतना कहते तीसरी तकबीर के बाद, अल्लाहुम्मा अब्दुका या अल्लाह ये तेरा बंदा है, तू जो चाहे इसके साथ करे, तू मालिक, हम क्या दखल दे सकते, बख्शे या अज़ाब दे, अस्सलाम वल अहलो वल आलो वल अशीरा। अब इसके घर वाले, इसका कुनबा, इसकी सब बरादरी साथ छोड़ गए, कोई हामी नहीं इसके साथ, ये तना तेरी अदालत में पेश हो गया, वह जम्बो अजीम, और हम खुद इकरारी हैं कि इसके गुनाह बहुत है, वान तलगफुर रहे, मगर तू बख्शने वाला और मेहरबान। देखे कैसी यादी से कि बंदा है तेरा, जो हुक्म सादर होगा कौन दखल दे सकता, कोई हामी भी नहीं साथ, गुनाह भी बड़े हैं, मगर तेरी मगफरत और रहमत के सामने क्या है। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह पढ़ते इतना कह देते अल्लामा बारकी है वसल्ले अलैहि वग़फिर लहू और दो हौदा रसूल के सैयदना मोहम्मद, इसको हमारे आका सैयदना मोहम्मद के हौद पर पहुँचा देना, अल्लाह दुआएँ कर दे। इसलिए कोई दुआ नहीं, हम फंस सकते हैं कि ये याद करें, याद हो जाएँ तो अच्छी है, आपकी दुआएँ बड़ी बड़ कितना है, वो भी एक नहीं कई हैं, किसी जनाजे में आपने कोई पढ़ी, किसी ने कोई खुला कहा। और सहाबा के अमल से पता चल गया कि बंदों को छुट्टी है कि वो लिखी हुई दुआओं के अलावा भी अगर कहना चाहें। मैं तो कई जनाजों पर कहता हूँ, अब भी कहता हूँ कि नमाज फ़र्ज में भी, सजदे में, तशहुद में, कुनूत में और जनाजे में, आप अरबी को छोड़कर इंग्लिश में, फारसी में, उर्दू में, पंजाबी में दुआएं करें, कहीं दीन में मुआनत नहीं आई। इतने ज़ाहरी थे इब्ने हज़्म कट्टड़ा रदीस, वो देखता है मौला में कि दीन में कोई है जिक्र कि दुआएं नमाज में जो अरबी ज़बान में की जाए। अरबी में पढ़ने की पाबंदी सिर्फ एक चीज़ पर है कि आप सूरा फातिहा और सूरत, इसको अगर तर्जमा कर लें वो अल्लाह का कलाम नहीं रहेगा, कितना बेहतरीन तर्जमा नहीं बराबरी कर सकेगा। बेलिसान अरबी मुबीन पढ़ना, इसके अलावा कहीं बंदिश नहीं। और आप हैरान होंगे कि नमाजें इसीलिए हमें बोझ महसूस होती, दुआ नहीं करते। बाद में दुआ का ख्याल आता, तब अल्लाह के रसूल ने खंगाल ले जखीरा, कभी दुआ के बाद, नमाज के बाद हाथ नहीं उठाए, एक हदीस भी नहीं कि आप, ज़रूरत ही नहीं पड़ती, नमाज सारी दुआ, छः जगह आपने नमाज में दुआ की है अल्लाह अकबर कहती, कभी सुबहान अल्लाह, कभी अल्लामा बायद बैन, कभी वज्जह, तो दुआ आगाज में दुआ, रुकू में जाते थे उसमें सुभान अल्लाह रब्बना व बिहमदिका अल्लाहुम्मा अग़फिर, नमूने सीधे खड़े हुए, फिर समय अल्लाह रब्बना अल्लाहुम्मा तहरनी मिन अज़्ज़ुनूबि वल ख़ताया। सजदे में तो खास आपने कहा, सजदे में बंदा अपने रब के सबसे करीब होता है, अब इससे ज़्यादा आदमी क्या करेगा कि अपनी पेशानी उसने रख दी है ज़मीन में, ये बिल्कुल अपनी ज़बान में समझे कि जैसे किसी के पाँव पड़ जाता। फरमाया उस वक्त फर यही दुआ, अब जोर लगा दो दुआ में, का फका मिल नहीं उस सजा वाला, जो तुम सजदे में करोगे ग्रंथी है कि कबूल होगी। और आखिरी तशहुद में फरमाया कि जब दुरूद शरीफ से फारग हो जाओ, अब जितनी दुआएं जी चाहता मांग लो, सलाम उस वक्त कहना जब तुम सैर हो जाओगे। और इसीलिए इब्ने कय्यिम ने बड़ी प्यारी मिसाल दी, किसी हाकिम से मिलने जाओ उस वक्त तो अपना मुद्दा बयान ना करो,
جب السلام علیکم کہہ کے اس وقت پھر آوازیں دیتے, پھر نماز کے بعد ذکر ذہن کیے, پھر نہیں دعا کی. دعا معراج تھی, آپ دنیا سے کٹ گئے تھے. اللہ اکبر کہہ رہے, ہم کیا کہتے ہیں تکبیر تحریمہ کہ حرام کر دیا, نہ ادھر ادھر دیکھ سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں, کٹ گئے دنیا والوں. رات صاحب میرے دوست بیٹھے ہیں, اگر غور کریں کہ آخر میں ہم سلام کہتے ہیں, کس کو کہتے ہیں؟ ہم یہاں تو تھے, السلام علیکم کہہ رہے ہیں. یعنی ذہن میں یہ بات بٹھائے گی کہ تم اس دنیا میں نہیں تھے, بظاہر یہاں جسم تھا تمہارا, تم یہاں کہاں, تم تو عرش پر گئے ہوئے, معراج پر تھے, اللہ سے باتیں کر رہے تھے. فإنّ ینادی ربا, اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب نمازی نماز پڑھو تو اپنے رب سے راز نیاز کی باتیں کرتا, اس وقت کر لیتے باتیں. اب جب تم نے السلام علیکم کہہ دیا, ادھر ادھر والوں کے دوبارہ میں دنیا میں آ گیا, اور دنیا والوں کے لیے بھی کیسا پیغام, ایسا پاک کلمہ بجائے اور کسی ذکر کیا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب اس سے بڑی دعا دنیا کے لوگوں کے لیے ہے کہ مشرق والے بھی مغرب والے بھی مطمئن ہو جاؤ شمال جنوب کے, میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا, میری طرف سے سلامتی کا تحفہ. اب یہ پیغام وہ بندوں کو دیر, پھر ظلم کرتا, پھر کیا نماز اس نے پڑھی. تو نماز میں میرے بزرگوں دوستو, آپ دعاؤں میں لگ جائیں, جہاں جائیں نا سبحان ربی العظیم کہنے کے بعد دو چار وہاں کر لیں, سجدے میں جائیں. آپ کو پتہ, کئی لوگوں نے جب یہ شروع کی, اللہ گواہ انہوں نے پڑھوں نے آ کر کہا, مولانا زندگی میں اب نماز کا مزہ آیا, کہ نماز تو خود ہماری اپنی ضرورت, جب رٹی پڑھیں گے بٹن دبایا چل رہا تھا, کوئی پتہ نہیں السلام علیکم پر پتہ لگے گا کہ نماز تو کر دے. یہ نماز نہیں دین نے سکھائی, نماز مناجات کہ رب سے راز کی باتیں کرو, دل کھول کر کرو, پنجابی میں کرو نظم و نثر. میں ایک واقعہ آپ لوگوں کو بیان کر دوں ایمان کی تازگی کے لیے. حاجی صاحب یہ آئے مکہ, ایک شخص ہندوستان سے ہجرت کر کے مکہ معظمہ چلے گئے, انگریزی حکومت ہی جہاد کیے, گرفت شروع ہو گئی, جان بچا کر چلے گئے ہجرت کی. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ, پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی وہاں بیعت کی, اور پیر صاحب کا ارادہ وہاں ہی رہنے کا تھا کہ میں نہیں اب گولڈا جاؤں گا, مکہ میں رہ پڑوں گا مدینہ میں. تو حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ نے کہا, میر علی ہندوستان میں ایک فتنہ جنم لینے والا ہے, اور اس کی سرکوبی کے لیے تیرا وہاں پہنچنا ضروری ہے. پیر صاحب آئے اور آتے ہی پتہ چل گیا کہ مرزا غلام احمد نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا, اور مقابلے میں پھر اہل حدیثوں نے, دیوبندیوں نے, بریلویوں نے, شیعوں نے, سب نے لکھ کر دیا کہ ہمارے وکیل پیر میر علی, یہ اگر غلام احمد کے مقابلے میں ہار جائیں ہم سب تھا ہار جائیں, اگر یہ جیت جائیں وہ ہمارے سب کے نمائندے تھے, احترام کرنا چاہیے. وہ پہلے بھی شروع بات ہوئی تھی کہ قوم کے کریم لوگوں کا احترام کرو, اس میں یہ تفریق بالکل نہیں ہونی چاہیے کہ وہ بریلوی ہیں, وہ پیر ہیں, وہ فلاں ہیں. ہمارے سب بزرگ جس نے جو کام کیا, غلطیوں کی کیا بات ہے, مجھ سے بھی ہوتی ہیں, علم نہیں ہے نا, اللہ کے رسول کے ساتھ کون معصوم ہے, احترام کرنا چاہیے. تو بالکل حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک ماننے والے تھے, حاجی تجمع الحسین سید تھے, انہوں نے حاجی صاحب کو لکھا کہ حاجی صاحب میں نے ایک دن شافعیوں کے پیچھے فجر کی نماز پڑھی. اب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے اور امام مالک کے ماننے والے فجر کی نماز میں بالخصوص روزانہ قنوت پڑھتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, جتنا جیتے گھنٹہ کرے امام, آپ بھی کوئی کرے اکیلا, مالکی پہلے کرتے ہیں رکوع سے جانے سے پہلے, جب سورت ختم ہوئی ہاتھ اٹھا لیے, دعائیں مانگ لیں کہ دین سٹارٹ ہو رہا, رب سے مانگ لیں. شافعی بعد میں مانگتے ہیں. تو انہوں نے کہا میں نے شافعیوں کے ساتھ پڑھی, تو امام روتا تھا دعائیں مانگتا, مجھے تو نہیں ان کی سمجھ آتی تھی, میں ایک فارسی شعر پڑھتا رہا. یہ سید تجمع الحسین صاحب نے لکھا کہ حاجی صاحب مجھے تو ایک شعر اس دن اتنا اچھا لگا کہ میں اتنی دیر بس روتا رہا دہراتا رہا, اے خدائی بندہ رہا رسوا مکن, گر بدم من سر من پیدا مکن, اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, اس اپنے بندے کو میدان حشر میں ذلیل نہ کرنا, اگر میں برا بھی ہوں تو میرے چھپے ہوئے راز ننگے نہ کرنا. حاجی صاحب کو جب لکھ کر بھیجا, انہوں نے کہا یار ہمارا تو طریقہ نہیں حنفیوں کا, مگر تو نے بہت اچھا کیا. اور اس نے لکھا کہ جو مزہ حاجی صاحب اس دن فجر میں مجھے آیا کوئی نہیں آیا. جب آپ مانگیں گی ایسی زبان میں جو آپ سمجھتے نہیں, کیا لطف آئے گا. اسی لیے تو کسر نکالی کہ بعد میں بیچارے مانگتے ہیں, کیا کریں, مانگنے کو تو جی چاہتا. اگر وہ نماز میں یہ کام شروع کر دیں, وہ کہیں گے کون سی کسر رہ گئی کہ بعد میں آپ نے آیت الکرسی سکھائی, ذکر سکھایا ہے, دعا نہیں سکھائی. کوئی صحیح حدیث نہیں اس کی کہ آپ نے نماز کے بعد ہاتھ اٹھایا, کسر ساری نکل جاتی. تو جنازے میں بھی ایسا ہی ہے, اگر آپ نہیں بھی جانتے تو کرتے جائیں اپنی ازما, اللہ اس کو بخش دینا, اس کے گناہ معاف کرنا, رحمت کرنا, اپنے نبی کے در ساتھ ملا دینا, کرتے جائیں. کوئی دین میں بندش نہیں, بندش جو کہے گا میرے پاس لے آؤ, میں اس کو دکھاؤں گا کہ امام منیفہ کے پڑھ لے,
کہاں بندہ چلے. تو دین کے بارے میں وسعت ہونی چاہیے علم میں. جی ہاں فرمائے فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے؟ جی ہاں تو ہمیں کس طرح اس کو گزارنا ہے؟ نمبر ایک بس اس کو پر بالکل ٹھیک ہے. مہینے تو دیکھیں نا بارہ ہی اللہ کے, مگر محرم کو حضور نے یہ اہمیت دی. پہلے اشاعت کا واقعہ 60 سال بعد پیش آیا. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز رات کی نماز ہے, تہجد کی نماز. باقی جتنی نفل ہیں نا ان سب کے مقابلے فرضوں کے بعد فرمایا سب سے افضل نماز ہوا تہجد. اور روزوں کے بارے میں فرمایا کہ رمضان شریف کے روزوں کے بعد افضل ترین روزے جو ہے نا نفل, شہر اللہ المحرم, اللہ کے مہینے محرم کے, اللہ کا مہینہ کا اس بہت درجہ دیا. اور مکہ معظمہ میں بھی سارے قریش اس دن روزہ رکھتے تھے 10 محرم کو, حضور بھی وہاں رکھتے تھے. مگر جب مدینہ شریف میں آئے تو آپ نے یہودیوں کو بھی دیکھا کہ یہودی لوگ بھی, 3 ان کی آبادیاں تھیں مدینہ کے ساتھ ہی, بنو نذیر تھے, بنو قریظہ تھے, بنو کنگ, کہ وہ بھی روزہ رکھتے ہیں عاشورے کا. تو آپ نے فرمایا تم لوگ کیوں روزہ رکھتے ہیں؟ انہوں نے کہا یہی وہ دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے لیے سمندر کو پھاڑا اور وہ خیریت سے پار ہو گئے, فرعون اور اس کے لشکروں کو غرق کیا. تو اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام نے یہ روزہ رکھا اور امت کو بھی حکم دیا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم تو موسیٰ علیہ السلام کے تم سے زیادہ حقدار, تم کیا لگتے تم نے بدل دیا سب جب ان کا طریقہ تو رکھے. ایک پہلے ہی رکھتے تھے وہاں قریش کے ساتھ, مگر ساتھ پھر یہ بھی وجہ مل گئی. تو فضیلت بہت فرمائی, یہ بیان فرمایا. اب بھی یہ کرنی چاہیے کوشش کہ 10ویں تاریخ کا روزہ جو ہے اس سے 1 سال گزشتہ کے گناہ معاف ہو جاتے, جو پچھلے سال میں غلطیاں ہوئی ہیں. عرفہ کے بارے میں جو بڑی عید کے ساتھ ہے وہ 2 سال کا, کہ پچھلا بھی اور آنے والا بھی, وہ تو بہت بڑی بات ہے. اس کو 1 سال پہلے کرتا تو یہ روزہ رکھنا چاہیے. اور اللہ کے رسول نے یہ خواہش بھی ظاہر کی کہ اگلے سال میں زندہ رہا تو 9 کا بھی رکھوں گا, مگر وفات ہوگی تو 9-10 کا رکھ لے, بالکل بہت آ جائے. یہ پہلے سے چلا آتا تھا رکھا گیا, مگر بعد میں پھر امام حسین علیہ السلام کی شہادت بھی ہو گئی. بہت سان ہے, بڑا عظیم صدمہ. اب اس صدمے کے عظیم ہونے کی اس سے بڑی گواہی کیا کہ جب اللہ کے رسول کو خبر دی گئی اس کی, یہ اللہ کا مخفی علم جو اپنے انبیاء کو بتاتا کہ اللہ کے رسول حجرے میں تھے, حسین رضی اللہ تعالیٰ چھاتی پر کھیر رہے تھے, آپ کی زوجہ محترمہ اندر گئی حضرت ام سلمہ, دیکھا کہ حضور تو رو رہے, ٹپ کا پانسو گر رہے تھے. تو پوچھا اللہ کے رسول آپ رو رہے, بچہ کھیر رہا؟ تو فرمایا ابھی ایک فرشتہ میرے پاس سے اٹھ کر گیا ہے, جو جب سے زمین و آسمان بنے ہیں کبھی زمین پر نہیں آیا, مگر یہ اللہ کے ہاں اتنا بڑا سانحہ ہے کہ اس کی اطلاع کے لیے خصوصی کا اثر آیا. اور اس نے کہا اللہ کے رسول آپ محبت کر رہے ہیں, یہ بچہ تو آپ کی امت کے ہاتھوں سے تف میں دریائے فرات کے کنارے ذبح کر دیا جائے گا, اس لیے ام سلمہ میرے آنسو نکل گئے. اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس منحوس زمین کی مٹی آپ کو دکھائی جائے تو میں دکھا بھی سکتا. اس نے ایک مٹھی مٹی کی مجھے دکھائی دی کہ یہ وہ علاقہ ہے جہاں آپ کا یہ فرزان دبا ہو. تو جب اس وقت آپ روئے, اور بعد میں ابن باز فرماتے ہیں میں مکہ میں تھا اور اطلاع کوئی نہیں تھی, کئی مہینوں سے قافلہ گیا ہوا تھا, رائے تو نہیں تھے اس وقت کی, خبریں آتی نہیں, کوئی خبر نہیں کہ کیا بنا. میں دوپہر کے وقت سویا ہوا تھا تو میں نے نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھا, مگر حق آپ کا جو حلیہ تھا نا اس نے مجھے پریشان کر دیا کہ سر مبارک پر بھی مٹی پڑی ہوئی تھی, ریش مبارک بھی مٹی سے پر تھی, اور آپ کے ہاتھ میں ایک بوتل تھی جس میں خون تھا. تو میں نے کہا اللہ کے رسول آپ کا یہ حال کیا ہو گیا؟ تو آپ نے فرمایا میں شہد تو مقتل حسین عام خان ابھی حسین کی قتل گاہ سے آ رہا اور صبح سے اس کے اور اس کے ساتھیوں کا یہ خون سمیٹ رہا ہوں. تو میں ہڑبڑا کر اٹھا رہا, آپ نے بار بار انا للہ کا. تو گھر والوں نے پوچھا کہ ابن باز کیا ہوا؟ انہوں نے کہا حسین تو شہید ہو. انہوں نے کہا آپ کو کیا خبر؟ انہوں نے کہا یار میں نے رسول اللہ کو ابھی دیکھا, اس حلیہ میں دیکھا اور نوٹ کر لیا وقت. اب حدیث پاک میں آتا کہ جب قافلہ بیچارہ لٹا پھٹا کئی مہینے بعد آیا, عین وہی وقت تھا دوپہر کا جب ابن باز یہ خواب دیکھ رہے تھے, اس وقت حضور پر یہ گزر رہی تھی. اس لیے جو لوگ خوش ہوتے ہیں ان بد نصیبوں کا کیا کریں, اگر اور کچھ نہیں کر سکتے تو انہیں حضور کے اس غم میں شریک تو ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی کی روح پر کیا گزری. ہم آپ کی امت کے رات میں خوشیاں تو نہ منائیں. چھوٹا سا کوشچن یہ ہے کہ لوگوں کا معمول
कब्रिस्तानों में बहुत ज़्यादा औरतें और मर्द हजरात इकट्ठे ही मुहर्रम को कब्रों की लपाई वगैरह करते हैं, तो क्या ये इस तरह करना जायज़ है? कब्रों की खबरगिरी तो मेरे भाई होनी चाहिए, ना कब्रों को पूजना ही दुरुस्त है कि अफराद तो वह हद से बढ़ जाना कि पुख्ता बनाई जाए सजदे की, और एक ये कि बिल्कुल उनको तबाह होने दिया जाए, ये भी कोई बात नहीं। आपने खुद कंकरियाँ बिछाई कब्रों पर कि ये बची रहें, और हज़रत उस्मान इब्ने मज़ऊन की कब्र के सराहने पत्थर भी रखा, उस्मान इब्ने अफ़ान तो बाद में खलीफा शहीद हुए, ये आपके ज़माने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ये साढ़े थे और इबन उमर के मामू थे, उस्मान इबन मज़ऊन पहला है ये बहादुर साहब भी जो फौत हुआ, तो कब्रों की यादगारी तो कायम रखनी चाहिए, मगर उसके लिए ये है कि दिन सिर्फ मुहर्रम के दिनों में ये सोचना और मर्दों औरतों का दम कटा, इससे एक नेक काम भी ख़राब हो गया, अब बेपर्दगी हो गई, मर्द औरत इकट्ठे होते हैं, कई शरारतें जन्म लेती हैं, तो औरतों को चाहिए कि अगर वो कब्रिस्तान जाना चाहे, हराम नहीं जा सकती, अम्मा भी गई थी अपने भाई अब्दुर्रहमान की कब्र पर, लोगों ने कहा औरतों को तो मना फरमाया, ये पहले की बात है, हुजूर ने हमें इजाज़त दे दी, मगर पर्दे का ख्याल करके तनहा कभी जाएँ तो सब्र से दुआ करके आ जाएँ, और मर्दों का जब वहाँ दमकटा फिर नहीं जाना चाहिए, तो कब्रों का आगे पीछे चाहिए कि लोग लिपाई भी करें, उन पर कंकरियाँ बिछाएँ, कोई बात नहीं, निशानी भी कोई रख दें ना वहाँ तो अच्छी बात है, बड़ा होता कब्रस्तान पता ही नहीं चलता कि हमारे बड़े की कब्र का। लेकिन वो सजा से बच जाता है क्योंकि उसने बहुत अच्छा फील किया हुआ है, तो क्या वो मुजरम जो है वो सारी उम्र आजादी से फिरता रहता है, तो क्या वो अल्लाह के यहाँ उसकी पकड़ होगी कि नहीं, क्योंकि वो इस दुनियावी जो कानून है इससे तो बच गया, बाइज़त बरी हो गया, तो उसके लिए क्या है कि वो क्या करे? बहुत अच्छा सवाल है, और यही सूरत हाल जो है ना इस बात पर इंसान को मजबूर कर देती है, जैसे डॉक्टर साहब भी शुरू में फरमा रहे थे कि मरना है और बाद में उठना है साहब होना, अगर इस बात दरमियान से हम ख़त्म कर देना ईमान बिलाखरत को, तो दुनिया के मम्मे की कोई समझ नहीं आती कि ये दुनिया अल्लाह ने अंधेर नगरी क्यों पैदा की, कि कोई कत्ल करके दम दराता फिर रहा है, कोई बेवा का उसकी बच्ची का ढेर लूट कर चला गया, किसी ने बेवा का पला हुआ जवान बच्चा मार दिया और कुछ ना बना, तो अगर ये इंसाफ नहीं होना किसी दिन तो इससे बेहतर अकीदा दहरीत का, सिरे से माने कि इस दुनिया का कोई खुदा नहीं, ये इससे बेहतर है कि खुदा को मान कर ये कुफर बके कि वो खुदा तमाशा देखता रहेगा और किसी दिन इंसाफ नहीं करेगा, इसीलिए अल्लाह ने कुरान में मेरे अजीज आखरत के इनकार को अल्लाह का कुफर करार दिया कि ये तो मुझे ना मानने वाली बात है, मैं ऐसा खुदा हूँ कि अपनी दुनिया को देखता रहूँ और आराम से बैठा रहूँ, इसलिए अल्लाह तआला फरमाता है फा नज़रुल मुस्लिमीना कल मुजरिमीन, अकल की बात करो कि हुक्म मानने वाले और नाफरमान बराबर ही हो जाएंगे, मरगर मिट्टी होगा, नेकों को कोई इनाम ना मिला, बुरों को कोई सजा ना मिली, मालकुम अल्लाह फरमाता तुम्हें क्या हो गया, तुम्हारी मत मारी गई, कैफा तहकुम, कैसी बकवास करते रहते हो, अकल की बात करो, इतना जुल्म खुदा की सल्तनत में अल्लाह ताला कभी इंसाफ ही ना करे। डाकुओं को भी जब पेश आते हैं ना कोई, इनको ये तकलीफ होता है, फिर मानते हैं कि इंसाफ होना चाहिए, अल्लाह कहता है जब मैं ये बात कहता हूँ कि इंसाफ होगा फिर तुम बहाने बनाते हो कि नहीं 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 इंसाफ नहीं होगा, मैं तो अल्लाह कहता हूँ वो बात कहता हूँ जो तुम्हारे दिलों की आवाज़ है, हर बंदा रो रहा है कि अल्लाह दुनिया में तो इंसाफ नहीं हुआ, होना चाहिए, अरे इस बारे में जब हदीसुल किसास को हम पढ़ते हैं ना तो कांप जाते, आपने फरमाया जब बिल्कुल फैसला हो जाएगा कि ये लोग जन्नत में चले जाएँ, इन्होंने नमाजें पढ़ी रोज़े पुरसरात पर होंगे तो मजरूम खड़े हो जाएंगे, वो कहेंगे अल्लाह नमाजें रोज़े ठीक है, मुझे गालियाँ दी थी, मेरा माल इसने हड़प किया था, मेरे साथ ये ज्यादती की थी, उसका कोई इंसाफ नहीं हुआ, तेरा आदल कहाँ गया, तो अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा कि मैं आदिल हूँ, जब तक तुम्हारा हक पूरा नहीं होगा मैं इनको जन्नत में दाखिल नहीं हूँ, हुज़ूर फरमाते वहाँ रोक लिया जाएगा, और हुक्म होगा कि इनकी नेकियों में से ले लो, जितनी नेकियाँ लेकर खुश होते ना, और ये जब आप बयान फरमा रहे थे तो रसूल करीम अलैहिस्सलाम बहुत रोए कि वो दिन जब एक एक नेकी का आदमी मोहताज होगा, जब इजाज़त मिल जाएगी लोग क्या छोड़ेंगे, लूट कर ले जाएंगे, और बाद में जब वो नेकियां ख़त्म हो जाएंगी तो फरमाया इन मजलूमों के गुनाह इनकी गर्दनों पर डाल दो और उनकी बजाय ये जहन्नम भुगतें, जब हिसाब बेबाक होगा तो फिर जन्नत में जाने दिया जाएगा, इसलिए अदल तो बच्चा होगा पूरा होगा, बिल्कुल ज़र्रा भी नहीं कसर रहेगी, फमई यामल मिसकाल ज़र्रा तन खैर जरा फमई यामल मिसकाल ज़र्रा तन शर, ये एक ऐसी बात है कि जो अयाशी करना चाहते हैं वो आंखें बंद जरूर करते हैं मगर दिल का वो नहीं मानता, उनसे पूछे कि यार यार माकूल बात नहीं,
कि ज़ालिम को सज़ा मिलनी चाहिए और नेक आदमी को इनाम मिलना चाहिए, इसलिए भी कोई बात ऐसी है कि जिसको आप कहेंगे ये रैशनल, ये तो माकूल है, इंसाफ की बात है, मगर चूंकि इनके ऐश में खलल पड़ता इसलिए जानबूझकर आंखें बंद करने को चल जाए। आएगा वक्त, बिल्कुल अदल होगा, पूरा पूरा होगा, ये इसी तरह नहीं रहेंगे। इस बारे में मेरे अजीज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तक फरमाए, डरने की बात है, ये खुद कुछ करते हैं और सारा कुछ, फरमाया लोग बिल्कुल इतना जन्नत के करीब पहुँच गए होंगे कि जन्नत की दहलीज नज़र आ रही होगी नेकियों की, मगर सिर्फ एक चुल्लू खून, किसी का ना हक ना, किसी को जख्मी कर लिया, वो एक चुल्लू खून आगे खड़ा हो जाएगा कि ये जन्नत में अल्लाह जा सकता, मेरे साथ ये जुर्म किया, वहाँ पूरा आदर होगा। इसीलिए अल्लाह पाक फरमाता है कुज़ या बैनहुम बिल हक, वहाँ इंसाफ के साथ ठीक ठीक फैसला होगा। और नतीजा ने ये निकला वकील अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जब कचहरी बर्खास्त होगी ना जन्नती दोस्तों का फैसला, तो कीला एक नहीं कहेगा, आवाज़ आएगी सारी दुनिया की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कायनात के मालिक की हमद यार आज हक करके अल्लाह ने दिखा दिया, हर जगह से ये नारा गूंजेगा फिर, तो तैयार होना चाहिए उस वक्त के लिए। एक छोटा सा है जी, नमाज ज़ुहर की पढ़ रहे हैं चार रकात और उसमें से कसरन भूल गए कोई चीज, एक रकत ही भूल गए, बाद में याद आया तो सजदा साहब कर लिया, तो क्या वो रकत अदा होगी सजदा साहब से गुजारा नहीं ना होता, वो जो आपको याद आ गया था कि एक रकत कम है वो आपको पढ़ लेनी चाहिए थी, बेशक सलाम फिर गया, आप उठ गए, बातें भी कर ली, फिर भी याद आ गया ना कि एक रकत तो रहती, या मैं ही पास बैठा था मैंने याद दिलाया कि यार तूने सलाम कह चली थी एक रकत रहती, तो फिर भी आपको किबला रुख करना, वो एक रकत पूरी कर लेनी चाहिए और आखिर में सजदा साहब कर। अब कितनी आसानी है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर भी ये हालात पेश आए, अल्लाह चाहता अपने पैगंबर अलैहिस्सलाम को साहब ना होने देता, मगर दीन का ये चैप्टर रह जाता ना, हम सजदा साहब कहाँ से सीखते, अल्लाह ने आपको भी बुलाया कि दो रक्तों पर आपने सलाम कह दिया, दो रहती थी, एक मरतबा तीन पर कह दिया एक रहती थी, एक मरतबा पाँच पढ़ा दी, मगर बोला नहीं कोई, लोग समझते थे आप पर वही आती शायद हुक्म ही हो गया, जब सलाम आपने कह दिया तो जो जल्दबाज से लोग निकल भी गए मस्जिद से तेज, हजरत अबू बकर उमर भी वहाँ मौजूद बोले, तो एक शख्स खैरबाक नामी जो लंबे हाथों वाला था ज़ुल्हुदैन, उसने जुरत करके कहा कि अल्लाह के रसूल आ कोसरत सलात अम सीता या रसूल, अल्लाह के हुक्म से नमाज छोटी हो गई है या आप भूल गए, आपने फरमाया ना मैं भूला हूँ ना नमाज छोटी, आपको तो यकीन था ना कि मैंने पूरी, आपने उसने कहा नहीं एक बात हुई, आपने फिर पूछा सदा का तोली रहा कि ये सच कहता, फिर बोले साहबा क्या या सूरा रखने रहती, उसी तरह इतनी बातों के बाद काबे को मुंह किया, लोग पीछे खड़े हो गए, कोई नई नीच नहीं बांधी, जो रहती थी रखते हैं वो पढ़ ली, आखिर में सजदा साहब किया, और मैं एक इंसान हूँ जैसे तुम भूल जाते हो भूल जाता, जब भूल जाऊँ याद दिला दे के, वो सजदा साहब फिर सुन्नत मुकर्रर, तो जब भी याद आए, बल्कि आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपको गारंटी देता हूँ 10 दिन बाद भी आप याद आए ना एक रकत सिर्फ पढ़ लें सजदा साहब को, कोई नए सिरे से पढ़ने की जरूरत नहीं, जो कसर रह गई है जब याद आए 100 साल बाद भी याद आए तो पढ़ लें, अल्लाह कमी पूरी कर दें। ये डॉक्टर कुरैशी साहब ने कहा कि अगर फालतू पढ़ने जैसे आपने 5 पढ़ लीजिए, वहाँ भी सिर्फ सजदा साहब, नमाज दुरुस्त है, कोई नए सिरे पढ़ने की जरूरत नहीं। कई लोगों ने अपनी तरफ से ये इजाफा कर दिया कि अगर चौथी पर बैठा हो फिर गलती से उठ गया अत्ता याद पढ़ फिर तो 5 की कोई नहीं, वरना नए सिरे से पढ़े, ये भी अपनी तरफ से बनाई कहानियाँ, कोई बात नहीं, किसी तरह भी जायद हो गई या कम हो गई खैर ही खैर, बशर है अल्लाह ताला सख्ती नहीं कर, नहीं कुछ नहीं करना, बस सिर्फ किबला रुख करना, आपने नमाज जैसे अलहम्मद शरीफ पढ़ी सूरत पढ़ी झुकते जाना, कोई नई सिरे से नहीं शुरू करना, नहीं नहीं कोई अल्लाह अकबर नहीं कह रहा, वो तो नई नमाज फिर चालू हो जाऊंगी, है नहीं बस। सजदा साहब के बारे में अल्लाह के रसूल, मैं तो कहता हूँ हजूर पर जान हमें कुर्बान करनी चाहिए, दो एक मिसरा पीर मेरे लिए शाह रहमतुल्लाह का, एक मौलाना मिर्ज़ा खान बरेली रहमतुल्लाह का शेर, वो पढ़ दूँ, क्योंकि ईमान की ताजगी के लिए जब मौका हो तो वो मिस नहीं करना चाहिए। पीर साहब फरमाते हैं तन मन धन सब तुझ पर वारूँ, वार दूँ कौनैन किया, अल्लाह के रसूल आपका ये मर्तबा है कि जान माल औलाद बढ़ के दोनों जहान भी कुर्बान कर दूँ, कोई तन मन धन
सब तुझ पर वारूँ वार दूँ कौन अंतिया न। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इस तरह डॉक्टर एक आदम ने कैसे हमारे लिए आसानियाँ पैदा करें कि दोनों चीज़ें आपने हमें छुट्टी दे दी। सलाम से पहले सजदा साहब कर रहे हैं, ये भी आपकी सुन्नत, ये आप सलाम कोई ना कहें जब एंड पर पहुँचे, आपने नमाज पूरी पढ़। याद रखें ये दरमियान में जो हजरात करते हैं ना हमारे साथी कि अब दो बार सूरत पढ़ कर एक तरफ सलाम कहते फिर, ये गलत हो गया। वो तो साफ था, ये जानबूझ कर आपने नमाज का हुलिया बिगाड़ दिया कि अभी तो नमाज रहती, आप दरमियान में सजदे साहब को लग गए। ये कोई तरीका नहीं, खुदा के लिए सारे और माँ को समझाए बाज आए, अब नमाज को एंड तक ले जाए, अत्तहियात दुरूद शरीफ दुआएं, फिर मरला रह जाए सलाम का। अब दोनों ठीक है, सलाम से पहले कोई सलाम नहीं कहा, अल्लाह अकबर कहकर सजदे को चले जाए, उठें फिर दूसरी बार चले जाए और उठकर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। एक तरीका तो ये, एक है सलाम के बाद कि सलाम कह दें, नमाज पूरी हो चुकी दोनों तरफ बेशक कह दें, दोनों ही ठीक है, एक कह लें सलाम या दोनों भी कह लें कोई बात नहीं, उसके बाद अल्लाह अकबर कहकर सजदे में जाए। मगर इसके बाद फिर ये होगा कि जब आप उठेंगे फिर दोबारा अत्तहियात पढ़ेंगे, वो सलाम से पहले अगर किया कोई नहीं अत्तहियात की ज़रूरत, अगर सलाम के बाद किया फिर ये है कि दोबारा अत्तहियात लिल्लाह से अब्दू और सूरह तक पढ़ें और नया सलाम, वो नमाज का सलाम, ये फिर ये दोनों आपने काम किए हैं साहबान, हमारे लिए आसानी होगी कि पहले करके तलाफी कर लो या बाद में कर दी। दुआ अब डॉक्टर साहब इस हदीस पर भी बात कर लेते हैं, अच्छा हो गया कि मगज़ जो होता है वो अंदर होता है उसके फिरके के या बाहर होता है, ये मगज़ तो अंदर होता, ये मगज़ मेरे अंदर है ना, बाहर निकाल के रख लिया तो फिर वो मेरा मगज़ ना रहा, कुछ और ही बन गया। दुआ इबादत का मगज़ है, ये तो आपकी तशरीह के मुताबिक जैसे कहते हैं कि नमाज की बात है उसका मगज़ है उसकी बात है, असल में ये बात नहीं, इसका नमाज से कोई तालुक नहीं। ये बताई है बात आपने दुआ की अहमियत कि अल्लाह ताला की बंदगी जितनी भी है ना, हज करते हैं, उम्रे करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, जिक्र अज़कार, इनका मगज़ क्या, बंदे की असल बंदगी का पता कब लगता है, जब वो अल्लाह से कुछ मांगता है। ये नमाज के अंदर बाहर की बात नहीं, जब भी मांगता है, जो हज़ारों दुआएँ हजूर ने सिखाई चलते फिरते भी, मांगना दलील है कि हम फ़कीर हैं, मोहताज हैं, मस्कीन हैं, साहिल हैं, बाकी जो ना वो तो वक्ती बातें, कबीर कूह में गए सही, जो टाइम है इसके लिए कोई टाइम, 24 घंटे हम चलते फिर अल्लाह से मांग रहे हैं कि अल्लाह तेरे बगैर तो हम एक कदम भी नहीं उठा सकते। इसलिए फरमाया कि असल जो है ना बंदगी वो दुआ है, ये हर वक्त होनी चाहिए। और आपने जो दुआएं डॉक्टर साहब सिखाई, अज़कार मसनूना की कोई किताब उर्दू में अब तर्जमे हो गए ले लेना, पता चलता कि अल्लाह के रसूल किस तरह अपने रब से हर वक्त जुड़े रहते, एक लम्हा भी नहीं था कि आप फारिग हों, कभी कोई जिक्र है कभी कोई दुआ है, हर वक्त अल्लाह याद था। जो उमर मोमिन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती कान यज़कुरुल्लाह फ़ी कुल्ली अहयानि, हर घड़ी हुज़ूर अल्लाह को याद रखते किसी ना किसी रंग, सूरज निकल रहा आप कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी क़ालना यौमना हाज़ा वलम युहलिकना बिदुन, हम भी सूरज निकलता देखने परवाही नहीं, हुज़ूर जब देखते कि आज नया वर्क खुल गया किताब का, फरमाते शुक्र है उस अल्लाह का जिसने हमारे गुनाहों की शामत में हमको रात हलाक नहीं किया बल्कि एक दिन मजीद ज़िंदगी का दे दिया। उधर सूरज गुरूब होता, अजान होती, मैं तो कई मरतबा कहता हूँ कबूल हसन नज़ीर रहमतुल्लाह ने गलत नहीं कहा कि कोई काफर सारी बातें छोड़े हजूर की दुआएं और जिक्र ही पढ़ ले तो सोच भी नहीं सकता कि ये कोई आदमी फ्राड कर सकता, जिसका कोई लम्हा फतह शिकस्त बीवी के पास जाना खाना एक मिनट भी नहीं था जब तक अल्लाह ताला से आप जुड़े नहीं थे। उस वक्त अजान शुरू हो रही मगरब की, आपने अल्लाहुम्मा नहाद इकबाल लैल का इकबाल नहार का वास्बात दुआत इकबाल, ऐ अल्लाह ये तेरे मौज़िन ने अज़ान शुरू कर दी, रात आ गई दिन चला गया, हमसे अगर कोई कोताहियाँ इस दिन में हुई हैं तो माफ़ कर, कुर्बान जाए हजूर। ये है वो बंदगी का आपने फरमा, मगज़ तो ये कि हर वक्त मांगते रहो, उसके लिए कोई कलफ नहीं कि नमाज के बाद हो या हाथ उठाए, चलते फिरते यकीन करके कि हम हैं क्या, उसके इज़न के बगैर और हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं। मैं अगर बोल रहा हूँ इजाज़त मिल रही है, अभी फालज हो जाए ज़ुबान पर कुछ भी नहीं, आप में से किसी को अल्लाह ताला इसी वक्त बहरा कर दे, सारी तकरीर बेमज़ा हो जाएगी, सुन ही नहीं सकेगा।
आंखें लोगों की अल्लाह पाक छीन लेता, कुछ नहीं इंसान के पल्ले। आपने सफ़र में जब फरमाया कि लोगों मैं बताऊं तुम्हें कि अर्श का खजाना कौन सा, तो लोगों का फरमाया या रसूलल्लाह बताएं, जान कीमती चीज़, फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये अर्श का खजाना है। कि आदमी समझे कि ना कोई हरकत हम कर सकते हैं, ना हम में किसी चीज़ की ताकत है, जब तक अल्लाह ताला की मदद साथ ना हो, अल्लाह सेंक्शन देगा तो हाथ भी हिलेंगे, वरना जब चीज जाए ख़त्म कर दे। इसलिए ये कलमा जो है ना, इसको जो कसरत होनी चाहिए। मैं आप लोगों में आज से आखिर में कहता हूँ, भाई साहब भी अब देखते हैं, एक वक्त ज़्यादा हो गया, कि रोज़ाना औलिया उम्मत ने ये बात कही है, इसका तजर्बा करें कि 100 मरतबा वर्दरूशी 100 मरतबा बाद, लंबे की ज़रूरत नहीं। अगर आप नहीं पढ़ सकते, अल्लाह सल्ला अला मोहम्मद वाला आल मोहम्मद या सल्ला अला हबीब सैदना मोहम्मद वाला आल साहब वसलम, पर 100 पहले 100 दरमियान में 500 मरतबा ये अल्लाह के लिए ना दिन रात में इसको अपना वजीफा बनाएं। आप देखेंगे कि ये ला हौला वला कुव्वते की तासीर से ना आपकी सब मुश्किलें, उलझने, डिप्रेशनें ख़त्म हो जाएंगी। आज की महफिल में यही आप अपने पल्ले बांध लें कि दुरूद शरीफ 100 पहले 100 बार, दरमियान में 500 बार ला हौला वला कुव्वते, ये अपने जिक्रों में शामिल करें। 24 घंटे छुट्टी, आप कोई वजू की जरूरत नहीं, कोई है वजू ठीक है, वरना पढ़ते फिरें। एक तो ये पाबंदियाँ जो लगा देते ना कि बैठ कर की जगह पढ़ना चाहिए, बावजू पढ़ना चाहिए, इससे भी लोग जिक्र से रह गए। हर वक्त आदमी बावजू नहीं होगा, ऐसा नहीं करना चाहिए। जहाँ वजू लाजम था नमाज के लिए या तो आपके लिए बता दिया, बाकी आप क्यों तंग करते हैं। अगर बावजू है तो बिस्मिल्लाह, अगर नहीं भी पढ़ने दें। अब दुरूद शरीफ के बारे में भी हर कोई जानता, अल्लाह के रसूल के बारे में जब हमने कहा कि अल्लाह अपनी रहमतों की बारिश बरसा हुजूर पर, तो हक़ तो हुजूर का था कि आप थैंक यू कहते, शुक्रिया या कोई जवाब भी देते, मगर अल्लाह ताला ने ये भी नहीं बर्दाश्त किया कि मेरे पैगंबर का एहसान पैगंबर खुद उतारे, अपने जिम्मे ले लिया कि मन सल्लल्लाहु अलैहि वाहदतन सल्लल्लाहु अलैहि, तुम मेरे नबी पर एक मरतबा दुरूद पढ़ोगे मैं 10 रहमतें करूँगा और 10 गुनाह माफ़ करूँगा, 10 दर्जे बुलंद। अपना समझा कि एहसान तो तुमने मेरे पर किया कि मेरे महबूब को याद किया। तो दुरूद शरीफ अल्लाह हौला वला कुव्वते इल्ला बिल्लाह, ये छोटा सा अमल आप कर लें, बाकी अगर नहीं भी हो सकते ये ज़रूर करें, बहनें भी करें, इंशाअल्लाह कोई उलझन नहीं रहेगी, अल्लाह खुद सारे काम जो है ना करेगा। कर ले मुझसे तो मोहब्बत रहे भाई, मुझको कोई तंग ना करे कि मैं फलां फिरके की बात की, तौबा तौबा, इन फिरकों ने तो मुसलमानों का कुछ नहीं छोड़ा जी। अच्छा, आपने सलामती के लिए, हिफाजत के लिए और अल्लाह ताला की निगरानी के लिए मुझे फरमाया था कि या सलाम 131 दफा और ये सेहत और तंदुरुस्ती के लिए जिक्र है। ये क्यों जो है ना, इसका डॉक्टर साहब हम कोई जवाब नहीं दे सकते। ऐसे जैसे आप तबीब से डॉक्टर से झगड़ा करें कि ये इतनी रत्ती क्यों इसमें डालते हो, नुस्खे में इतने माशे क्यों डालते हो, ये तजर्बात पर मबनी, जैसे वो तब तजर्बात पर मबनी है, ये भी नेक लोगों के तजर्बात हैं। इन आदाद में ख़ास असर है, जो कमी बेची से ऐसे ही कि एक नुस्खे में लिखा तो रत्ती था, आपने पाव डाल दिया, अब वो नुस्खा वो नहीं रहा, बिल्कुल तबाह हो जाएगा। जी जी पूछ रहे हैं भैया, एक आध बात ये हाजी साहब हैं, बच्चों का शौक और साथियों का, मैं देखकर खुश हूँ। इसीलिए आप हजरात जब राजा साहब जब मुझे याद करते हैं, चीमा साहब और आप, मैं इसीलिए ना नहीं करता, मुझे आपसे होगी मोहब्बत। कि यहाँ लोग ना शरारत की बात नहीं करते, ज़रूरत की पूछते, वरना मौलवी हजरात से मैं बिल्कुल लाला हूँ। मैं उस तबके को जानता हूँ कि सिवाए फितने के उनके पास कोई लड़ाते हैं और कुछ बात जी। सवाल मैंने सुन लिया, बिल्कुल आपकी ठीक वो बात मैंने कही थी, आप भी कहता हूँ जो मसनून अज़कार हैं ना कि अल्लाह के रसूल ने जो सिखाया कि ये करो ये सवाब मिलेगा, वो ऐसे ही है।
یا کوئی آپ کی حدیث پاک میں سو سے زیادہ نہیں. وہ بات میرے بچے مسنون کیا کہ ثواب کے لیے کوئی پڑھتا ہو. ایک چیز ہے جو ثواب کے لیے نہیں, ثواب اللہ دے دے اپنی طرف سے اس کی راہ میں بڑی, مگر وہ ہم اوراد کے طور پر کرتے, علاج معالجہ کہ یہ پڑھو اس سے یہ تکلیفیں دور ہوگی, ان پر یہ پابندی نہیں. یہ نیک لوگوں کے تجربہ, میں نے اسی لیے کہا کہ یہ سنت کی بات نہیں, یہ نیک لوگوں کے اور اولیاء امت کے تجربات ہیں, اور یہ اس علم کا بقایا ہے جو ہاروت ماروت پر نازل ہوا تھا. وہاں بدقسمتی سے پھیل گیا, موقع نہیں بیان کرنے کا. جادو لے کر نہیں آئے, جادو سے چھڑانے کے لیے آئے تھے کہ جادو کو چھوڑو, کفر نہ بکو, اگر تم جائز حاجتیں اپنی چاہتے پورا تو یہ دم درود لے لو. وہ علم جو اخواس کلمات اس کا کچھ بقایا آ رہا, جو نیک لوگ پھر لکھ دیتے ہیں کتابوں کی وظائف کرو. یہاں یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ یہ ثابت ہے حدیث سے نہیں. جب کوئی کہے گا کہ یہ پڑھو ثواب ملے گا اتنا, اس سے مطالبہ کریں گے. ثواب غائب کی بات ہے, یہ اللہ کے رسول نے بتائی, وہ سو سے زیادہ نہیں آیا. بالکل ٹھیک ہے بھائی, یہ جو اوراد ہے نا, یہ کسی نے 313 لکھے ہیں مثلا, حسب اللہ نعم الوکیل, یہ 313 مرتبہ پڑھنا ہے کہ دن رات میں پڑھو, وہ اس کے لیے. لاہور 500 مرتبہ, اور حسب اللہ نعم الوکیل 100 مرتبہ. اور ایک بات اب ہو ہی گئی تو بتا دیں, میں نے فتاوا آن لائن پر, بچیاں بھی سن رہی ہیں آپ سارے, یہ جو ہے نا سورہ طلاق, اس میں ٹکڑا ہے ایک آیت کا آخری ٹکڑا, دوسری پوری ہے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. معنی ہی پڑھا کہ اللہ پر جو بھروسہ کرے کام سوار. یہ آپ 113 بار اگر پڑھیں نا, 100 مرتبہ, اور صبح شام ایک ہی دن مرتبہ 100, اور 3 مرتبہ پہلے درود شریف, 3 مرتبہ بعد. بالکل نیک لوگوں کی آزمائی بات ہے کہ ابھی ایک پیسہ بھی نہیں پلے, اور لوگوں نے کہا اب کیا بنے گا, ادھر سے آ گیا ادھر سے آ گیا. اللہ مشکلیں حل کرے گا, یا جل مخرج نکال دے گا اس مصیبت سے. 100 مرتبہ اس ٹکڑے کو پڑھنا, 3 بار درود شریف پہلے. تو یہ اوراد کے بارے میں وہ پابندی نہیں, وہ حدیث پاک کی بات بالکل ٹھیک ہے. اب بھی وہی ہے کہ مسنون ذکر جو ہے وہ 100 سے زیادہ نہیں ہے. جی جی میری بچی نے جو پوچھا نا کہ ان اذکار کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کسی سے اجازت لینی چاہیے, ویسے نہیں پڑھنا چاہیے, نقصان ہونے کا خدشہ. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں. جو لوگوں نے کاروبار شروع کر رہے ہیں, دکانیں, وہ ایسی باتیں کرتے ہیں, ورنہ نیک لوگ جو ایسی چیزیں لکھ گئے ہیں نا کتابیں الگ, کہ ان میں انہوں نے یہ اوراد لکھے ہیں, تعویذات لکھے ہیں, وہ اسی لیے لکھے ہیں کہ ہر بچی کو, بچے کو, مرد عورت کو اجازت ہے ان کی طرف سے. اتنے عام آپ نواب سید صدیقی کے سر رحمتہ اللہ علیہ کی کتاب اگر لے لیں, ادا و دواؤ, بیماری اور اس کا علاج, اس میں انہوں نے یہی عملیات ہی لکھے ہیں قرآن و حدیث کے مطابق. نیک لوگ آپ دیکھیں ہر ضرورت کی شے اس میں ہوگی, اور انہوں نے لکھ دیا کہ میں نے اس لیے کہ لوگ مشرکوں کے پاس نہ جائیں, بیتوں کے بعد جائز حاجتیں لوگوں کی پوری ہوں. بہت پیاری کتاب ہے, ادا و دواؤ, یا دوسرا نام وہاں لکھا ہوتا کتاب التعویذات. تو اتنے عام ہے بیٹا, سب کو چھٹی ہے, آپ کریں, اللہ سننے والا. بالکل صحیح, تم کمک سے یہ نا ڈاکٹر صاحب, گہرائی گہرائی, باریک کی بال کی کھال اتارنا, بات کو بڑھاتے چلے جانا, تو علم میں لانا تھا. علم والوں کو ہی بیماری ہوتی ہے تم کی, الفاظ بہت مشکل استعمال کرنے. اب بجائے بلاغ کے کہ آپ لوگ کچھ سمجھیں, میں علم کا مظاہرہ شروع کر دوں, فلسفے کے الفاظ, منطق کے الفاظ, وہ علم کی نمائش تو ہوگی, اس کو تعالم عربی میں کہتے ہیں, عالم بننے کی کوشش کرنا, مگر وہ فائدہ نہیں. انبیاء علیہ السلام نے جو دین دیا ہے, قرآن مجید کی عربی بہت سادہ, اور اگر آپ متربی اور دوسرے حماسہ پڑھیں, مشکل ترین شاعری. مگر پیغمبروں کو اللہ نے کہا ہم نے کوئی شاعری کرانی ہے کہ لوگ بجھارتے ہیں بوجھتے پھریں, سادہ بات. تو تعمق جو ہے نا کہ باریک بینی لفظ اور مشکل باتیں, یہ بالکل جو عالم ایسے کرتے ہیں ان کا اپنے ہلاک ہوگا, یہ کچھ دین ہے. السلام علیکم, شکریہ مولانا صاحب.
हाँ रेफरेंस है।